There are a few other names which I would leave to the ladies to discover, but she is the one who actually behind this program. And also like to thank you I thank you, Javed Nazar. It will be gross injustice if I do not mention his name as well, because he has done so much favor and so much help to me. Without his help, I don't think I would have gathered all these participants tonight. And Muslim Charity will be introduced by Ibrahim. Muslim Charity is run by, should I call Sheikh Junaid Jamshed or Maulana Jamshed or Junaid Baghdadi? So, and this Muslim Charity, Ibrahim will come and explain a little bit more, and I leave it to that. And then I hope that you will enjoy this program this very evening, and this is a special evening. And I thank all the people, all the brothers and sisters for their participation. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Now, I invite Ibrahim to come and introduce the Muslim Charity program, what they do. Jazakallah. Assalamu alaikum, brothers and sisters in Islam. For those who do not know me, I am Ibrahim, and I'd like to welcome you to this Muslim Charity event being held, as Junaid said, Nasheed program at the Opera House. And the purpose of this event was to allow our Muslim community to enjoy themselves in an Islamic environment, in a place where Islamic events are not usually held. An iconic place of Australia being the Opera House. As Muslims living in the West, we are privileged of such luxuries, including a good income, access to clean water, food, housing, and medical supplies, which unfortunately many of our brothers and sisters overseas do not have access to. Muslim Charity is an internationally acclaimed charity organisation. It's the eighth biggest in UK, and it's a UK-based charity, and the accounts are transparent on their website. All proceedings of this event will be donated to the Muslim Charity, which has set up hospitals in Gain, one of the poorest places in Pakistan, where up to 26,000 women and children die of birth due to complications. So with this charity program, they provide free medical supplies to the poor and needy. Apart from working in the field of gynecology, Muslim Charity is working extensively in 17 countries over the world on events on humanitarian nature, which also include natural calamities such as earthquakes, floods, famine, and other hardships in countries like Somalia, Bangladesh, and Pakistan notably. So I hope you enjoy this event and sit back and relax. And assalamu alaikum. So next item on the agenda is to have some documentary on Muslim Charity. Jazakallah. Assalamu alaikum. Dear brothers, sisters, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May the peace and blessings of Allah Almighty be upon all of you. I am Junaid Jamshed. I'm going to take you on a journey. We living in developed Western countries are very privileged to have a high standard of life. We enjoy
many luxuries such as a good income, good health services, good welfare services. We sometimes take for granted basic needs such as clean water and a roof over our heads to shelter us and our families. When an earthquake or a tsunami or some other natural disaster hits an underdeveloped nation, people lose their lives and their homes and their possessions. When young children lose their mothers, fathers, when sisters lose their brothers, when they think no one is there for them, in that moment, Muslim charity is there to hold their hands. Let us take a moment now to see how your generous support and donations have helped us to achieve over the last years. Muslim Charity is an independent NGO established in 1999 to help the poor and needy in poor countries. Jung District, Pakistan, is amongst the poorest areas of Pakistan. Statistics show every 20 minutes at the time of birth, either the mother, the child, or both suffer from complications due to lack of medical facilities. This amounts to over 26,000 unnecessary deaths per year. Muslim Charity decided that they were not going to allow this to continue. In 2003, Muslim Charity set up its first hospital in Jhang, which has since become a serving center of remarkable repute. Provides free medical facilities to the poor and needy. Before Gyn Hospital Jhang opened, many women used to give birth at home or in underdeveloped clinics, resulting in many unnecessary complications. Alhamdulillah, Muslim Charity helped change that, and now the hospital, Jhang, hosts the birth of hundreds of fortunate children each year. Following the huge success of Muslim Charity's first hospital, the Muslim Charity has held various free medical camps throughout Pakistan and Azad Kashmir. In 2001, a team of Muslim Charity volunteers visited Palestine to distribute urgently needed aid and food. During the 2003 floods in Sindh, Pakistan, when the poor and needy required help, Muslim Charity were there to distribute much needed food and medical supplies. During the Iraq war crisis in 2003, Muslim Charity workers were on the ground. During the 2004 Sudan crisis, Muslim Charity took part in emergency relief efforts in Sudan. In 2004, Bangladesh suffered heavy flooding. At that crucial time, Muslim Charity was there working on the ground and providing urgently required food and medicine. After the tragic tsunami that hit Indonesia in 2004, Muslim Charity emergency relief efforts sprung into action. Muslim Charity teams also spent Eid at Banda Aceh in Indonesia, where food was distributed to the poor and needy. Following the tragic earthquake of 2005 in Pakistan and Azad Kashmir, Muslim Charity distributed much needed food and medicine for the short term. And for the long-term rehabilitation, Muslim Charity rebuilt 120 houses and a group of 50 houses were built together in a village that was renamed the Muslim Charity Al-Karam Village. In 2005, Muslim Charity distributed food in Niger and other West African countries in response to major food shortages. Following the SWAT crisis of 2009, Muslim Charity has been able to provide a temporary hospital with full facilities, general operations and other medical treatment. Ya Rahman, Ya Rahim, Allah, Ya Karim. حسبي الله جل الله ما في قلبي إلا الله حسبي الله يا حبيبي
Charity's regular projects include supporting orphans, the disabled and elderly, water wells, hand pumps, education and advocacy, Eid gifts, Isl al-Muhammad project and the annual Kobani project. So my dear viewers, as you have seen, Muslim Charity has been able to achieve a great deal over the past years. Generous donors like yourselves have enabled us to save hundreds of thousands of lives. Muslim Charity serves alongside the poor and oppressed as a demonstration of Allah's unconditional love for all people. We serve all the poor and needy, regardless of religion, race, ethnicity, or gender. Without wasting too much of our time, I would like to say Junaid Jamshed, his journey from his pop star to spiritual life. Let's hear from his own lips. Jazakallah. Welcome. Ahlan wa sahlan. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم میرے عزیز دوستو میری بہنوں میرے بھائیو کچھ باتیں میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں دیکھو یہ پروگرام جو ہے نا یہ کوئی عام پروگرام نہیں ہے یہاں ہم آئے ہیں یہ نیت لے کر آئے ہیں کہ جب یہاں سے جائیں گے تو جس ایمان کی کیفیت سے آئے تھے اس ایمان کی کیفیت میں کوئی بڑھوتی ہوگی یہ نیت ہے ہماری یہاں پر آنے کی ایمان وہ مایا ہے جو انسان کو اللہ کے حکموں پر چلاتی ہے اس لیے اگر آپ کی توجہ ہوگی تو کام بنے گا نہیں تو یہ بچوں سے ہمیں بھی بہت پیار ہے لیکن یہ بچوں کا شور پھرنا پھرانا یقین کریے نہ میں بات کر سکوں گا نہ آپ سن سکیں گے تھوڑی دیر میں جب یہ ہنگامہ بہت ہوگا تو میں جان چھوڑانے کی کوشش کروں گا کہ بات جلدی ختم کروں یہ سب جلدی ختم کروں تو بھائی جن کے بچے شور کر رہے ہیں وہ ذمہ داری لے کر بچوں کو لیں اور باہر چلے جائیں تاکہ باقی سارے لوگ بات سن سکیں ڈیئر جاوید صاحب I am very grateful for the wonderful introduction that you gave me. My dear sisters, my dear brothers, you had the opportunity to see the work that this organization is doing. We've been there for the last 8-9 years, and yes, I have had a very tumultuous kind of a life, you know. میں گھر میں ویسے سیدھا سادہ ہی سا تھا مجھے نہیں پتا تھا کہ اتنے بکھیڑے آئیں گے میری زندگی میں میری تو اماں مجھے کہا کرتی تھی کہ تیرے منہ میں تو زبان بھی نہیں ہے تو کچھ بولا تو کر لیکن پتہ نہیں کتنے جھٹکے کھائے میں نے میرے والد صاحب مائی فادر واز اے فائٹر پائلٹ سو آئی آلویز وانٹیڈ ٹو بی اے فائٹر پائلٹ You know, I used to see my father wearing that coverall, that helmet, and I always wanted to be a fighter pilot. When I grew to 18 years of age, I'll quickly do my introduction. When I grew to
18 years of age, I went to the academy, and whilst my medical was being done, they told me that I have weak eyesight, astigmatism, so I couldn't be a fighter pilot. I remember I cried so much that day. Then I said, that's not the end of life. So I said, I'd rather become a doctor. So I started studying medicine, went to the medical college. Whilst I was, I did my intermediate in pre-medical. And by the time I finished with pre-medical, you know, I thought that, you know, biology was too much for me. You know, it was too difficult for me to remember from where the oesophagus started and where did it end. And to remember the spelling of it, and you know how the digestive system worked. I know how to eat, but how does that system work? I'm not interested. So I just thought to myself, you know, that's not me. Can't be a doctor. So I became an engineer. And whilst I was studying my engineering, I met these friends from the university, and we started a band, and it started in a very nonchalant manner. We had no idea that we would become one of the top musicians that our country had ever produced. So this is how it just went on. I'll talk about it as the journey goes. I'd especially like to thank all the people who have come here. And I'm happy that we are having this program over here at the opera. I think we should have done this 20 years ago. And I'm glad, but it's never too late. Now that we've come here and we're doing the program, I've realized what a wonderful staff works here. I mean, like, especially I'd like to mention their names, Ingrid and Shana and David and his friends and colleagues who are taking care of the light and the sound. And because these people are very important people, you know, the people who are there at the back and who, you know, try and make sure, yes. Yeah. And of course, I don't want to forget JK's name, you know. So all these, and I mean, and the people whom I remember, the people I'm forgetting, I'd really like to thank from the bottom of my heart, you know, for coming in here and helping us organize this program. Obviously, from the bottom of my heart, I'm very grateful to Muqaddas. She said that she was going to organize something like this, and all this time whilst she was telling me about it, I thought to myself, you know, it's pretty difficult. I don't know how she's going to do it, but I'm sure she's come across some very nice people, Javed Saab being one of them, and, you know, she has the prayers of her friends and colleagues. And now we are here to do this program. And I also heard that, you know, people from far away have come to attend this program. For you people living in Australia, far away has a different meaning than anybody else. Far away, Australia as it is far away. You know, like far, far away. Who comes to Australia? Goodness me. Whew. Far away. But anyway, now that you all have come from far away, and I have come from far, far away, we're going to make this an event to remember, inshallah. Huh? Dekho mere dosto, ek kamyabi ki shakal hai, aur ek uski haqeeqat hai. कामयाबी की शक्ल का ताल्लुक हमारे जिस्म से है और कामयाबी की हकीकत का ताल्लुक हमारे दिल से है. द रियलिटी ऑफ सक्सेस एंड द पिक्चर ऑफ सक्सेस, दीज आर टू सेपरेट थिंग्स. दे हैव गॉट एब्सोल्युटली नथिंग टू डू विद ईच अदर. एटलीस्ट
even if they have something to do with each other, they don't know each other. Just the way my body doesn't know about anything about my ruh. My ruh is a separate entity, and my body is a separate entity. And there's the satisfaction that the spirit, the ruh has. सवा लाख अंबिया ने आकर हमको ये बताया कि असल कामयाबी वो है जो अंदर की कामयाबी है. सवा लाख अंबिया ने हमें बताया. एक्चुअल सक्सेस इज नॉट व्हाट वी सी, बट एक्चुअल सक्सेस इज व्हाट्स इनसाइड. दुनिया से चले जाने के बाद जितने फैसले होंगे, जितनी मरात मिलेंगी, वो इंसान के अंदर के बनने से उनका ताल्लुक है. बाहर की दुनिया के बनने से उनका कोई ताल्लुक नहीं है. हाँ, उसका सारा का सारा ताल्लुक अंदर की माया के बनने से है. एक आदमी घोड़े पे बैठा हुआ, खूबसूरत से घोड़े पे सवार, यू नो, वेयरिंग अ ब्यूटिफुल ड्रेस. दिस मैन canters in front of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and his sahaba. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asks his sahaba, what do you have to say about this guy, what is this gentleman? So he said, ya Rasulullah, he's a very influential man. No matter where he goes, people are going to welcome him. If he asks for the hand of a woman, he'll be readily given that woman as his wife, and wherever he goes, he talks about something, people are going to listen to him. So Rasulullah just kept quiet. Very soon, another man walked in, and he had rags on him, and his hair was all floundered, and he looked as if he hadn't eaten anything for the last three days or something. So Rasulullah asked his sahaba, what do you have to say about this man? So the sahaba replied, ya Rasulullah, he's inconsequential. Nobody will listen to him. Nobody will talk to him. And if he asks for a hand, you know, for marriage, nobody is going to entertain him. He's just basically a nobody. You know what Rasulullah ﷺ replied? No? Kamubesh alfaz gaya hai. Rasulullah ﷺ replied, if the entire world was full of those people, Allah will give no heed to it. But if this man, if he swears on anything, by Allah, Allah will fulfill it. Huh? So what's the difference? That first person had everything you and I are looking for. Just the way, whilst I was doing my music, Urdu mein baat karun, Angrezi mein baat karun. हाँ जी, जिसमें आप हजरात, क्योंकि मैं ख़वातीन के चेहरे तो बिल्कुल ब्लैंक हैं मेरी अंग्रेज़ी सुन के, और जो मर्द हैं बेचारे वो एक दूसरे की शक्ल देख रहे हैं, यार तू तर्जुमा कर क्या कह रही है. हाँ जी, ओ यार मेरी इस मुश्किल को आसान करो भाई, क्या करूं. अच्छा, प्लीज. तो फर्क क्या है? उस पहले आदमी के पास तो दुनिया की लाइन की हर चीज मौजूद है. माल है, जैसे कारून के पास था, क्या कामयाब हो गया? शोहरत है, नाम है, जैसे शद्दाद और नमरूद के पास था, क्या कामयाब हो गया? वो तो अपनी किसी कबीले का सरदार है, जैसे फिरौन था, क्या कामयाब हो गया? नहीं मेरे दोस्तों, नहीं. ये थोड़ी सी जिंदगी है, 60 और 70 साल की जिंदगी, जिसमें इस बात को मानना है कि कामयाबी वो है जिसको अल्लाह और उसके रसूल कामयाबी कह रहे हैं. हाँ, नहीं तो ओहो, ऐसी हसरत होगी. मैं तो यहाँ जब बाहर निकलता हूँ ना, कसम से इनके गोरों की चिट्टी चमड़ियाँ देखकर मेरा दिल खून के आंसू रोता है.
या अल्लाह अगर क्या ये आग में जलेंगे अगर इन्होंने कलमा ना पढ़ा तो, या अल्लाह अल्लाह मेरा बड़ा कसूर है, या अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, मैं इनको वो ज़िंदगी ही नहीं दिखा सका जिस ज़िंदगी की तरफ देख कर ये खिंचे चले आते, काश मैं इनको दिखा सकता, या अल्लाह इन्होंने सभी कुछ तो दे दिया अपना हमको, खूबसूरत वादियाँ भी दे दी हमको, सड़कें भी दे दी हमको, हमें हमारे बच्चे इन्हीं के स्कूलों में पढ़ते हैं, हाँ यहाँ तक के हम इन्हीं के अस्पताल इस्तेमाल करते हैं, या अल्लाह इन्हीं के बनाए हुए मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, या अल्लाह इन्हीं के बनाए हुए जहाज़ इस्तेमाल करते हैं, इन्हीं की बनाई हुई गाड़ियाँ इस्तेमाल करते हैं, या अल्लाह सब कुछ तो इनका करते हैं, हम तो देने वाले थे, हम कब से लेने वाले बन गए, या अल्लाह हम इनको क्या दें, हम इनको वो चीज़ दे सकते थे जो चीज़ इनकी दुनिया भी बना देती और इनकी आखरत भी बना देती, और वो थी ये कलमे वाली ज़िंदगी, ये हम इनको दिखा सकते थे, और इसी का आज़म करने हम यहाँ आज बैठे हैं, इसीलिए तो ये इतनी मुबारक मजलिस है, इसीलिए ये इतनी मुबारक मजलिस है मेरे अजीज दोस्तों। हाँ मुसलमान का क्या मकाम है, जब तक ये आखिरी मुसलमान इस दुनिया में रहेगा मेरे दोस्तों, अल्लाह क़यामत नहीं कायम करेंगे, चाहिए कितना ही बड़ा नाफरमान क्यों ना हो, जिस दिन ये आखिरी मुसलमान जिसके दिल में कलमा है, यहाँ तक कि जो आखिरी अल्लाह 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 करने वाला है, जिस जब तक ये है इस सारी दुनिया का निज़ाम चल रहा है, जिस दिन ये दुनिया से जाएगा अल्लाह सात ज़मीन सात आसमान सब तोड़ देंगे, ना जिब्राइल की ज़रूरत, ना इसराफील की ज़रूरत, ना मिकाइल, ना सात आसमान के फरिश्ते, सब कुछ तोड़ दिया जाएगा, इसलिए तो हम अल्लाह के खलीफे हैं, इसीलिए तो हम अल्लाह के खलीफे हैं। आप सोचो, मैंने एक दोस्त से पूछा, ये गाड़ी तेरे लिए, तू गाड़ी के लिए है, ये गाड़ी मेरे लिए है या मैं इस गाड़ी के लिए हूं जो इतनी अच्छी लग रही है, नहीं ये गाड़ी मेरे लिए है, ये गाड़ी ना हुई तो मेरे काम फिर भी बन जाएंगे, मैं ना हुआ तो ये चल नहीं सकती। इसी तरह ये सारी की सारी कायनात सिर्फ मेरे आपके लिए है, सिर्फ मेरे आपके लिए, क्या अल्लाह को क्या पड़ी थी, जा घोड़ा हरी घास खा रहा है तो हमसे कहता तुम नीली घास खाओ, हमको खानी पड़ती, वाह चार चार तो मौसम दे दिए, चार मौसम दे दिए, चारों मौसमों के मुख्तलिफ फल दे दिए, और हर एक का मुख्तलिफ मज़ा दे दिया, यहाँ के सेब का मज़ा कुछ और, जापान के सेब का मज़ा कुछ और, पाकिस्तान के सेब का मज़ा कुछ और, हज़ारों तरह के आम दे दिए, अंगूर दे दिए, किसके लिए, ये चीज़ें तो इंसान के अलावा अल्लाह की कोई मखलूक नहीं खाती, सोचो दुनिया में एक जानवर होता जिसको अंगूर खाने का शौक़ होता, हमको एक अंगूर का दाना ना मिलता, पागल हो जाते हम, यार इसको मारो भाई खुदा के लिए, सारे अंगूर खा गया, ये सब कुछ हमारे लिए है, ये सारी कायनात के मजे, इसकी अय्याशियां, ये खूबसूरत पहाड़, ये झरने, ये जानवर, और अल्लाह ने एक और काम अजीब सा कर दिया, ना मुर्गी को पता है उसने अपनी जान का क्या इस्तेमाल करना है, ना घोड़े को पता, ना हाथी को पता, किसी को नहीं पता, अल्लाह ने वो सारा का सारा इल्म दिया इंसान को, तुझको हमने तेरा इस्तेमाल भी बताया और चीज़ों का इस्तेमाल भी बताया, इन तमाम चीज़ों को तेरे लिए बनाया और तुझे अपने लिए बनाया। हाँ मेरे दोस्त, हाँ, और दुनिया में क्यों भेजा, दुनिया में क्यों भेजा, दुनिया में भेजा ताकि हम एक शानदार मौत बना सकें, दुनिया में क्यों भेजा, दुनिया बनाने के लिए या ऑस्ट्रेलिया भागने के लिए, नहीं नहीं, तू लाहौर में रहता है वहाँ भी तेरा वही काम है, तू सिडनी में रहता है यहाँ भी तेरा वही काम है, तू न्यूयॉर्क में रहता है वहाँ भी तेरा वही काम है, हाँ अल्लाह के हुक्म बदले नहीं वहाँ से इधर उधर आगे पीछे हो जाने से, नहीं नहीं नहीं, हल्की फुल्की गुंजाइशें ज़रूर निकली, लेकिन हुक्म वहीं के वहीं हैं कि तुझे दुनिया में इसलिए भेजा गया कि मरने से पहले तुझे इस बात का एहसास हो जाए कि तुझे दुनिया में क्यों भेजा गया है। हाँ मेरे दोस्तों, जिस तरह बच्चा माँ के रहम में रहने के लिए नहीं, इंसान दुनिया में रहने के लिए नहीं, हम तो जन्नत की मखलूक हैं, मैं आपको नात भी सुनाऊँगा, ज़रा थोड़ी बात इसलिए कर रहा हूँ ताकि मेरा अपना पहले
कुछ जहन बन जाए इंशाल्लाह, नाते ज़रूर सुनाऊंगा, फिक्र नहीं करें। हाँ, वो सुने बगैर तो आप लोग छोड़ेंगे भी नहीं। हाँ जी, हाँ, हम तो जन्नत की मखलूक हैं, हम दुनिया की मखलूक थोड़ी हैं। एक घर से हमारा दिल थोड़ी भरता है। एक सोने की वादी से हमारा दिल थोड़ी भरता है। अल्लाह के नबी का इरशाद बताऊं आपको, आपने फरमाया, कमोबेश अल्फाज हैं, इंसान के पास दो सोने की वादियां हों, उसका दिल करता है कि मुझे फिर भी दिल करता है तीसरी मिल जाए। इसके पेट को तो सिर्फ कब्र की मिट्टी भर सकती है। अल्लाह के नबी का इरशाद है। सारी दुनिया के इंसान मिलके, सारी दुनिया के इंसान मिलकर एक इंसान की एक ख्वाहिश को भी पूरा नहीं कर सकते, सारी दुनिया के इंसान मिलकर। हाँ, क्यों? क्योंकि यहां हमारा दिल नहीं लगता। हम तो जन्नत की मखलूक हैं, हमें तो हजारों के करीब घर चाहिए, हमें महल चाहिए, हम में से कोई बीमार नहीं होना चाहता, हम में से किसी को बुढ़ापा नहीं चाहिए, हम में से किसी को कमजोरी नहीं चाहिए, हम में से कोई ये, हम में से दुनिया के अंदर अल्लाह ने पाबंद किया अपने साथ एक बीवी रख, गुंजाइश दी तीन और की, हाँ, लेकिन उसके बावजूद भी ख्वाहिशें एक से ज़्यादा बीवी हो, ये एक फितरी बात है। कहा ये सारी ख्वाहिशात तेरी जन्नत में पूरी होंगी। ये इंसान को, इंसान तो है ही नहीं यहां की मखलूक। अब जिसको जन्नत का नहीं पता, उससे ज्यादा परेशान आदमी कोई हो सकता है? इसीलिए तो हम अंबिया का शुक्र करते हैं, वो आते हैं आके हमें बताते हैं, जिस जहान को तुम ढूंढ रहे हो आओ हमारे पास आओ, हम तुम्हें बताते हैं वो जहान कहां है। तभी तो मुसलमान मुतमईन रहता है, हाँ, तभी तो थोड़े के ऊपर मतमईन हो जाता है। ये लोग जो डिज्नीलैंड बनाते हैं, क्यों बनाते हैं? वही जन्नत ही तो रिक्रिएट करने की कोशिश करते हैं जो इनके दिमागों में फंसी हुई है। ये भी मेरी आप ही की तरह हैं, जन्नत से निकाले गए। तो अल्लाह जालिम तो नहीं है, ये सारी ख्वाहिशात भरी हुई हमारे अंदर नऊज़ बिल्ला, और अल्लाह पाक कोई नाइंसाफ तो नहीं है। इन तमाम ख्वाहिशात का दिल के अंदर होना इस बात का सबूत है कि इस जहान के बाद एक जहान ऐसा कहीं आने वाला है जहां ये सारी ख्वाहिशात पूरी होंगी, और जो मुझे उस जहान का बता दे वो मेरा सबसे बड़ा मोहसिन है। हाँ मेरे दोस्तों, अभी मौली साहब ने क्या पढ़ा, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु थुम्मा इस्तक़ामू, सारी बात का लुब्बे लुबाब मौलाना ने बयान कर दिया। एक नात सुनाऊं आपको, फिर उसके बाद इंशाल्लाह कुछ आगे बात करते हैं। यहां तो अब कुछ अरसे के बाद मेरा आना हुआ, सन 2002 में अल्लाह ने तौफीक दी, तौबा की तौफीक दी, उस जिंदगी को छोड़ दिया। उसके बाद अल्लाह की शान ये कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जाना हुआ, कुछ मौका नहीं मिला ऑस्ट्रेलिया आने का। तो इस दौरान में 7-8 एल्बम्स की, आज मैं बैठ के लिख रहा था, मैं आप लोगों के सामने क्या पढूं मेरे जहन में, तो मैंने कुछ 8-10 निकाली हैं, उसमें से कुछ आपने सुनी होंगी, कुछ आपने शायद नहीं सुनी होंगी। मैं पूछता भी जाऊँगा आप लोगों से कि भाई ये सुनी है नहीं सुनी है, जैसे ये सुनी है आप लोगों ने, जलवाए जाना सुनी है आप लोगों ने? हाँ, ये पढ़ता हूं मैं सबसे पहले। मौला या सल्ले व सल्लिम दाइमन अबदन आला हबी बिका खैरिल खल्क़ कुल्लिहिमी, मौला या सल्ले व सल्लिम दाइमन अबदन आला हबी बिका खैरिल खल्क़ कुल्लिहिमी,
न कोई आप सा होगा न कोई आप जैसा था, कोई यूसुफ से पूछे मुस्तफा का हुस्न कैसा था, जमीनो आसमां में कोई भी मिसाल न मिली, मौला या सल मेरे साथ पढ़े मौला या सल्ले व सल्लिम दाइमन अबदन आला बीका खैर खल्की खुल्ली में। दलीले जिंदगी वो है, कमाले बंदगी वो है, कोई भी दौर हो उसमें मेराजे आदमी वो है, वही तो दीन दुनिया है जो बातें आपने कही। पढ़े मेरे साथ मौला या सल्ले व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़े कुल्ले में। रसूलुल्लाह हबीबुल्लाह इमामल मुरसलीन, रसूलुल्लाह हबीबुल्लाह इमामल मुरसलीन, कोई भी बात हो हर हो मुस्का उनका मोतबर ऐसा कि उनका हाँ नहीं कहना भी है कुरान के जैसा, कि उनका हाँ नहीं कहना भी है कुरान के जैसा, हदीसे पाक कहलाई जो बातें आपने कही। मौला या सल ले व सल्लिम दाइमन नवद आला हबी बेका खैरिल खल्के कुल्ले में। दुरूद उन पर सलाम उन पर यही कहना खुदा का है, खुदा के बाद जो है मर्तबा सल्ले अला का है, खुदा के बाद जो है मर्तबा सल्ले अला का है, वही सरदार आलम है वही गमखार उम्मत है, वही तो हश्र के मैदान में सबकी शफात है, शफात के लिए सबकी नजर उन पर लगी होगी। पढ़े माशाल्लाह मौला या सल्ले व सल्लिम दाइमन अबदन आला हबी बिका खैरिल खल्के कुल्ले में। एक बार और पढ़ दें मौला या सल्ले व सल्लिम दाइमन अबदन आला हबी बिका खैरिल खल्के कुल्ले में। आप बोलें जजाक अल्लाह सुभान अल्लाह। अच्छा कोई ताली ना बजाना बस। हाँ अच्छा देखो दोस्तों, मैं आपके सामने अर्ज कर रहा था कि हम जन्नत की मखलूक हैं। हाँ जन्नत का शौक, जन्नत का शौक, जन्नत का शौक। अच्छा कभी कभार आप किसी से बोलो भाई तू ये नमाज पढ़, भाई मैं यार देखो भाई मुझे ना अभी करो, अभी छोड़ दो, मुझे जब भी पढ़ूंगा तो अल्लाह के लिए पढ़ूंगा, मुझे जन्नत वन्नत नहीं चाहिए। तो तुझे अल्लाह, अरे भाई ये क्या बात हुई, ये तो ऐसे जैसे अल्लाह को जानना ही ना हो। हाँ जन्नत क्या है? जन्नत अल्लाह का मेहमान खाना है। जन्नत क्या है? अल्लाह का मेहमान खाना है, और अल्लाह का मेहमान खाना अल्लाह की शान के मुताबिक है। अच्छा वो क्या मेहमान खाना होगा, ये बात मेरी याद रखो, इस जुमले को जिंदगियों से निकाल दो। मैं तो जी जन्नत के लिए नहीं कर रहा, अल्लाह के लिए कर रहा हूँ। सहाबा कराम कि ये सुन्नत थी, सहाबा कराम रसूलुल्लाह से पूछते थे या रसूलुल्लाह अगर यूं करूंगा क्या मिलेगा? आप फरमाते थे जन्नत मिलेगी या रसूलुल्लाह, डन, अब तैयार हूं मैं करूंगा। हाँ फजाइल का इस्तेजार होना, व्हाट एम आई गोइंग टू गेट। भाई दुनिया की लाइन से तो पहले पूछते हैं भाई क्या होगा, इसका हिसाब किताब क्या होगा, नहीं पूछते? हाँ जी दुनिया की लाइन से पहले पूछते हैं ना,
शाबाश है, दुनिया की लाइन में जब कह के न देने वाला आपको देना नहीं चाह रहा, हाँ जी, उससे पूछते हैं क्या मिलेगा, और ऊपर की लाइन से देने वाला देना चाह रहा है तो कह रहे नहीं हमको नहीं चाहिए। हाँ, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं। फजाइल का इस्तेजार हो, जन्नत का शौक हो। हज़रत अली करमल्ला वजू फरमाया करते थे, मेरी आंखों के सामने जन्नत और दोजख आ जाए आज तो मेरे ईमान में ना इतनी सी कमी होगी ना इजाफा। इसलिए दिनों रात जन्नत दोजख, दिनों रात आखरत इतनी सुनी, इतनी सुनी, इतनी सुनी कि फरमा रहे हैं मैं देख भी लूंगा। अच्छा, इसका फायदा क्या होगा? बाप तो ये भी कह सकते हैं ना, भाई जुनेद ये तो दुनिया में भी तो रहना है इसका, तो फिर ये दुनिया में दुनिया छोड़ दें। अरे नहीं नहीं, दुनिया कहाँ छुटती है, दुनिया कौन छोड़ता है। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि इस दुनिया में अगर कोई मजे करता है तो सिर्फ अल्लाह वाले करते हैं, बाकी बेचारे तो सिर्फ रेजगारी करते हैं। हाँ, धक्के खाते हैं और मशीन के एक पुर्जे की तरह चलते रहते हैं, चलते रहते हैं। जब पुर्जा पुराना हो जाए तो निकाल के बाहर फेंक देते हैं, बस ये इस दुनिया की हकीकत है। हाँ, मेरे जहन में एक वाक़या आया है, एक नात पढ़ते हैं फिर आपको उसके बाद वो सुनाऊंगा। वो बात मुझे आज से 11 साल पहले हुई मेरे साथ, और उसके नक्श मेरे दिल पर आज भी ऐसे कायम हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता। मैं आज भी उस वाक़े को भूलता नहीं, पता नहीं क्यों, आपकी बरकत से याद आया। एक नात सुनते हैं, पढ़ते हैं फिर इंशाल्लाह उसके बाद आपको बताऊँगा। ए रसूल अमी, ए रसूल अमी, खातमल मुरसली, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। ए रसूल अमी, खातम अल मुरसली, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। है अकीदा ये अपना बसिद को यकीन, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। ए रसूल अमी, खातम अल मुरसली, बज़्मे कौनैन पहले सजाई गई, फिर तेरी जात मंजर पे लाई गई। सैयदुल अव्वली, सैयदुल आखरी, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। ए रसूले अमी, खातमल मुरसली, मुस्तफ़ा मुज्तबा हो, मुस्तफ़ा मुज्तबा, तेरी मद्दा हुसना मेरे बस में नहीं, दस्तरस में नहीं। दिल को हिम्मत नहीं, लब को यारा नहीं, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। ए रसूले अमी, खातम अल मुरसली, दस्ते कुदरत ने ऐसा बनाया तुझे, दस्ते कुदरत ने ऐसा बनाया तुझे, जुमला औसाफ से खुद सजाया तुझे। ए अजल के हसी, ए अबद के हसी, ढूंढती है तुझे मेरी जान हजी। तेरा सिक्का रवा कुल जहां में हुआ, इस जमीन में हुआ, आसमान में हुआ। क्या अरब क्या अजम, सब है जेर नगी, तौबा तौबा नहीं, कोई तुझ सा नहीं। ए रसूले अमी, खातमल मुरसली, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। है अकीदा ये अपना बसिद को यकीन, तुझसा कोई नहीं,
तुझसा कोई नहीं। वाकई हमारे नबी जैसा कोई नहीं, हमारे नबी जैसा कोई नहीं। वाह, ना आपसे कोई पहले ऐसा, ना आपके बाद, तो खैर सवाल ही पैदा नहीं होता। हाँ जी, आपसे, आप जैसा अशरफ, आप जैसा आला, आप जैसा अनसब, आप जैसा अबहा, आप जैसा वसीम, आप जैसा कसीम। वसीम किसको कहते हैं? जिसको जिस तरफ से भी देखा जाए तो उसके औसाफ मुकम्मल नजर आए, वो वसीम है। कसीम किसको कहते हैं? कि जब आप उसको देखना शुरू करते हैं तो उसको देखने की चाहत मुसलसल बढ़ती रहती है, उसको कसीम कहते हैं। इसीलिए अरब, ये हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन, हमारी अम्मा जान, फरमाया करती थीं, हाय हाय, मिस्र की औरतों ने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को देखा तो अपनी उंगलियों को काटा, अगर मेरे हबीब को देख लेती तो अपने सीनों में छुरियाँ मार लेती। ऐसे थे। और अल्लाह के यहाँ क्या मकाम, उसका तो खैर क्या ही कहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से पूछा, या अल्लाह, आपने इब्राहिम को अपना खलील बनाया और आपने मूसा को अपना कलीम बनाया और आपने दाऊद के हाथ में लोहे को नरम फरमाया और आपने ईसा को रूहुल्लाह बनाया, या अल्लाह, आपने मुझे क्या अता फरमाया? तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जवाब दिया, ए मेरे हबीब, जो आपको दिया वो तो किसी को नहीं दिया। क्यामत तक, अब जब मेरा नाम आएगा, मेरे नाम के साथ आपका नाम आएगा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। जब, पता है आपको, कभी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में रसूलुल्लाह को या मोहम्मद कहकर नहीं पुकारा। दूसरे अंबिया के नाम मुबारक लिए अल्लाह ने, या इस्माईल, या शुएब, या यहया, या ज़करिया, या मूसा, या ईसा, लेकिन एक मर्तबा भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को या मोहम्मद कहकर नहीं पुकारा, अलकाब से पुकारा। कभी या युहल मुद्दसर कह के पुकारा, तो कभी या युहल मुज़म्मिल कहकर पुकारा, तो कभी आपकी जान की कसम भी खाई। बताओ, लाम रुक, ए मेरे नबी, आपकी जान की कसम। हाँ, कभी या युहन नबी कहकर पुकारा, कभी या युहन रसूल कहकर पुकारा। आपको पता है मेरे भाई और मेरी बहनों, एक सूरत के शुरू के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जितने सहाबा कराम थे, और सहाबा कराम तो क्या जान देने वाले थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, कैसे आपके जान निसार थे। सूरह हुजरात के शुरू में अल्लाह ने सहाबा को सिखाया कि मेरे नबी से बात करने का क्या तरीका है। आवाज़ नीचे ऊंची नहीं करना, ये जितना किया है सब कैंसिल कर दूंगा। एक सहाबी मस्जिद में आते थे, उन्होंने मस्जिद में आना छोड़ दिया, घर में बैठकर खूब रोया करते थे, रोना शुरू कर दिया उन्होंने जब ये आयतें उतरी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफ़ू अस्वातकुम फ़ौक़ा सौतिन नबी। वो घर बैठ गए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, फलां बिन फलां किधर है? कहा, या रसूलल्लाह, वो घर बैठ गए। बुलाओ उसको। आए तो भाई, तू घर क्यों बैठ गया, तू आता क्यों नहीं? कहा, या रसूलल्लाह, जब सही आयतें उतरी हैं, मेरी तो आवाज़ ऊँची है डर के मारे, अब मैं मस्जिद भी नहीं आता। तो फिर आपने उनको समझाया, नहीं, तू उस जुमरे में नहीं आता, तू उसमें नहीं आता। तो जिस नबी से बात करने का तरीका अल्लाह समझाए लोगों को, और वो भी जान निसारों को, तो उस नबी का अल्लाह के यहां क्या मकाम होगा। और जो अपने आप को उसके रंग में ढाल लेगा, फिर वो अल्लाह के यहां कैसा होगा। आप देखो, सोचने की बात है, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे तो ग़ुलाम, क्या थे जी? ग़ुलाम, बाप भी ग़ुलाम, माँ भी ग़ुलाम, दादा भी ग़ुलाम, दादी भी ग़ुलाम, और दुनिया की लाइन की हैसियत से इतने नीचे थे, इतने नीचे थे कि तारीख की किताबों में आपके वालिद मोहतरम का नाम तो आता है, आपके दादा का नाम नहीं आता, कहीं नहीं मिलता। लेकिन
اللہ اکبر نسبت جوڑ لی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے تو اللہ کے نبی فرما رہے ہیں تو چلتا زمین پر ہے اور تیرے قدموں کی آواز اے بلال عرش والے سنتے ہیں. ہاں پھر آپ نے فرمایا میرے دائیں طرف سے قیامت کے دن ابو بکر اذان دیتے ہوئے نکلیں گے, بائیں طرف سے عمر اذان دیتے ہوئے میرے دائیں طرف سے ابو بکر نکلیں گے, بائیں طرف سے عمر نکلیں گے, اور میرے قدموں سے بلال اذان دیتے ہوئے نکلیں گے. یہ مقام مل کے سے گیا. آج دنیا کی سب سے زیادہ مسجد کا نام کیا ہے؟ مسجد بلال. واہ واہ جی واہ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے حضرت بلال کے بارے میں, ابو بکر ہمارے سردار ہیں لیکن ان کا مقام ہمارے ہاں اونچا اس لیے ہے کیونکہ انہوں نے ہمارے ایک سردار کو رہا فرمایا. انہوں نے ہمارے ایک سردار کو رہا کیا, تو حضرت بلال کو اپنا سردار کہا کرتے تھے. یہ اس نسبت کی وجہ سے. اس کے برعکس ابو جہل بھی تو ہے عرب سردار, بنی مخزوم کا سردار. یہ بنی مخزوم رسول اللہ کا جو خاندان تھا بنی ہاشم, اس کی ٹکر کا قبیلہ تھا, اس کی ٹکر کا خاندان تھا. اسی لیے تو یہ آپ کو نبی بھی نہیں مانتا تھا بدبخت, کہ بھئی یہ بنو ہاشم جو ہیں یہ حاجیوں کو بھی کھانا کھلاتے ہیں اور نبی بھی ان میں آ گیا. یہ نبی اگر بنی مخزوم سے ہوتا تو میں اس کو نبی مان لیتا. اکڑ ایسی. اور اس کو ابو الحکم کہتے تھے میرے بھائی اور میری بہنوں, ابو الحکم حکمتوں والا. 21 سال کی عمر میں یہ قریش کے جرگے کی سرداری کرتا تھا. 21 سال کی کوئی عمر ہوتی ہے؟ ان کے فیصلے کرتا تھا. نسبت نہیں جوڑی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے. آج ہم مذاق میں بھی کسی کو ابو جہل نہیں کہہ سکتے. یہ اتنی اونچی نسبت ہے. اللہ اللہ اس کی قدر کی ہم سب کو توفیق دے دے. ہاں میرے دوستو ہاں. اسی لیے میں ایک بات آپ کو عرض کرتا ہوں, دیکھو ایسے جملے مت بولا کرو, ہم سے تو بہتر وہ غیر ہیں. خدا کے واسطے آپ محمد صلی اللہ علیہ, یہ تو مترادف ہوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے میں چھرا مارنے کے. یہ جس مسلمان کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں نا کہ بھائی ہم سے تو اچھے وہ ہیں, اس کے دل میں کم از کم کلمہ تو ہے, اس کے دل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تو ہے. آپ کاغذ پہ گرا ہوا پرچہ اس پہ کلمہ لکھا ہو یہاں نیچے پڑا ہوا دیکھیں, آپ ایک دم اٹھا لیں گے اس کو صاف کر کے پوچھ کے, یا جیب میں رکھ لیں گے یا اوپر کہیں رکھ دیں گے کہ بھائی اس پرچے پہ لکھے ہوئے کلمے کی تو اتنی عزت. اور یہ جو کلمہ جس مسلمان کے دل میں ہے اس کے بارے میں ہماری یہ رائے بنے, نہیں نہیں نہیں, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے وفا نبھانا نہیں ہے. یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دل میں نعوذ باللہ قدر و منزلت کا کم ہو جانا ہے. اس کے دل میں اللہ کے نبی کا نام ہے, وہ کلمہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے. آپ کو پتہ ہے 7 سلام بھیجے ہمارے نبی نے ہم پر. آپ حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے, آپ نے یا غالباً حضرت عبداللہ بن مسعود کی روایت ہے, مولوی صاحب بتائیں گے میرے سے غلطی ہو رہی ہے. آپ نے فرمایا میرے بھائیوں کو سلام ہو, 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 میرے بھائیوں کو سلام ہو. 7 سلام بھیجے. صحابہ خوش ہو گئے, یا رسول اللہ ہم آپ کے بھائی ہیں؟ آپ نے فرمایا نہیں, تم میرے بھائی نہیں, تم تو میرے صحابہ ہو. میرے بھائی تو وہ ہیں جنہوں نے مجھے دیکھا نہیں ہوگا لیکن میرے بعد مجھ پر ایمان لائیں گے. میں اور آپ, 7 سلام ہمارے نبی نے ہم پر بھیجے. اور یہ جو راتوں کو جو راتیں رو رو کے گزاری نا کہ اللہ پاک جبرائیل کو بھیجتے تھے فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ, اتنا تو مت روئیے کہ اپنی جان سے چلے جائیں. جس رب نے رونے کو کہا کہ رات کو اٹھ اٹھ کے منائیں مجھے آپ کے میں ان کو بخشوں, وہی رب پھر جبرائیل کو بھیج بھی رہا ہے کہ ان سے پوچھو یہ اتنا کیوں رو رہے ہیں کہ اپنی جان سے چلے جائیں. خود تو بخشے بخشائے تھے, آپ تو بخشے بخشائے تھے نا, اور آپ کی بیٹی کون تھی, وہ کون تھی, ان کا کیا رتبہ تھا؟ جنت کی خواتین کی سردار, جنت کی خواتین کی سردار. قیامت کے دن ایک اعلان کرنے والا اعلان کرے گا, ہو ایک اعلان کرنے والا اعلان کرے گا, لوگوں اپنی نگاہیں نیچی کر لو,
सारी खलकत में ऐलान होगा, लोगों अपनी नज़रें नीची कर लो, फातिमा बिनते मोहम्मद पुल सिरात पर से गुजरने वाली हैं। हाँ, दुआ करो उनके साथ ही चले जाओ। हाँ, तुम तो यही दुआ करो उनके साथ चली जाओ, अकेले ना जाना पड़े। हाँ, ज़रा पढ़ो तो सही, सुनो तो सही, क्या थी उनकी ज़िंदगी, बहुत मज़ा आएगा मेरी बहन। हाँ, किसी ने पूछा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा अपनी बेटी से, ए मेरी बेटी बता तो सही, बता तो सही औरत का जेवर क्या है, कमोबेश अल्फाज हैं। तो आपने फरमाया, अब्बा जान उसका जेवर तो यही है कि ना उसको कोई नामहरम देखे, ना वो खुद किसी नामहरम को देखे। कह सकते थे अल्लाह के नबी, हाँ ये तो बड़ी ज़रूरी बात बताई तूने, लेकिन नमाज भी तो है। ये नहीं फरमाया, पता क्या फरमाया, गले लगा लिया उनको, कहा आखिर कि तू बेटी भी तो मेरी ही है, कि मैं तुझसे इसी जवाब की तवक्को रखता था, दिल खुश कर दिया तूने मेरा, आखिर तू क्यों ना ये जवाब देती जब तू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी है। हाँ मेरे दोस्त, तो वो तो जन्नत की ख़वातीन की सरदार थीं, और दोनों नवासे जो थे हसन और हुसैन रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, वो जन्नत के नौजवानों के सरदार थे, हैं बल्कि। और हज़रत अबू बकर और उमर के बारे में फरमाया, ये जन्नत के बड़ों के सरदार हैं। और पता है आपको, जितने आपके रफ़का और दोस्त थे उनके बारे में अल्लाह ने फरमाया, ऐ मेरे नबी इनके बारे में घबराइए मत, दुनिया में ही मैं इनसे अपनी रज़ा का ऐलान करता हूँ, रदी अल्लाह तआला अन्हु वरदु अन्हु, रदी अल्लाह तआला अन्हु वरदु अन्हु, मैं इनसे राज़ी, ये मुझसे राज़ी, वकुल्लम वादल्लाहुल हुस्ना, मैं ज़बरदस्त मामला करूँगा आपके सारे दोस्तों के साथ, घबराइए मत आप। तो ख़ुद भी बख्शे गए, रिश्तेदार भी सारे बख्शे गए, हाँ जी, और जितने रफ़क़ा थे 10 को तो दुनिया में बशारत भी दे दिया आपने, तो आगे पीछे दाएं बाएं सब बख्शे गए। अब ये रोना रुलाना किसके लिए हो रहा है, अब ये इतना क्यों रो रहे हैं? ये मेरे आपके लिए, ये 1400 साल के बाद ये जो मेरी उम्मत के कमज़ोर मुसलमान आएंगे, ये कैसे अल्लाह के हुक्मों को पूरा करेंगे, इनसे तो कमियां होंगी, बार बार होंगी, बार बार होंगी, ये तो मेरी सुन्नतों को भी पसे पुष्ट डाल देंगे, ये तो मेरी ज़िंदगी को भी ठुड्डे मारेंगे, ये तो कहेंगे अरे जी सुन्नत ही तो है, अमल हो गया तो सवाब, ना अमल हुआ तो सवाब, गुनाह तो कोई नहीं, ये तो ऐसी बातें करेंगे। उस वक़्त क्या होगा, या अल्लाह मेरी उम्मत पर रहम फरमा। हाँ जी, वाहिद नबी जो क़्यामत के दिन या रब्बे उम्मती या रब्बे उम्मती या रब्बे उम्मती कह रहा होगा, हर नबी कह रहा होगा, नफसी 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 नफसी, या अल्लाह आज तो मुझे बचा ले, या अल्लाह मैं अपनी माँ मरियम का भी सवाल नहीं करता, या अल्लाह आज तो मुझे बचा ले। उस दिन एक नबी होगा जो कहेगा, या रब्बे उम्मती, या अल्लाह मेरी उम्मत, मेरी उम्मत, मेरी उम्मत। तो मेरे अजीज दोस्तों, इसीलिए तो इकबाल ने कहा कि मोहम्मद से वफा तू ने तो हम तेरे हैं, क्या जी, कि मोहम्मद से वफा तू ने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या, लहो कलम तेरे। ये जो मैं नात आपके साथ सामने अभी पढ़ूंगा, मैं चाहता हूं कि मैं जब इसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लूं तो आप लोग दुरूद पढ़ना, ठीक है। हो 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 मुहम्मद, हो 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 मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
sallallahu alayhi wa sallam, meetha meetha, pyara pyara, mere Muhammad ka naam. Meetha meetha, pyara pyara, mere Muhammad ka naam. Hum sab bheje un pe hazaron lakho durood o salaam. Ab padhe mere saath. Meetha meetha, pyara pyara, mere Muhammad ka naam. Mashallah. Oh, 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 Muhammad. Oh, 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 sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Khairul bashar wo, khairul vara wo, hum sab ke rahnuma wo. Khairul bashar wo, khairul vara wo, hum sab ke rahnuma wo. Uswa unhi ki raah-e-amal hai, zindagi hai charaagh. Hum sab bheje un pe hazaron laakhon durood o salaam. Padhe. Meetha meetha, pyara pyara, mere Muhammad ka naam. Aur sote huo ko pyar se jagana, un sab ko phir rab se milana, ye mere Muhammad ka kaam. Meetha meetha, pyara pyara, mere Muhammad ka naam. Afu wo ata ho, lutf o inayat, unki zaat mein ghayat. Afu wo ata ho, lutf o inayat, unki zaat mein ghayat. Rab jiski taarif mein keh de, Rab jiski taarif mein keh de, innaka la'ala khuluqin azim. Hum sab bheje un pe hazaron laakhon durood o salaam. Meetha meetha, pyara pyara, mere Muhammad ka naam. Aur wo mehraj ki shab, arshe bari par, kaisa ye unka maqam. Meetha meetha, pyara pyara, mere Muhammad ka naam. Oh, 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 Muhammad. Zikr hai unka basti basti, jhoom uthi hai mehfil hasti. Dekar duniya bhar ki daulat, mil jaye gar unki mohabbat.
हम सब भेजे उन पे हजारों लाखों दुरूद सलाम। मीठा मीठा प्यारा प्यारा मेरे मोहम्मद का नाम, और बेतलबों में तलब जगाना ये मेरे मोहम्मद का काम। मीठा मीठा प्यारा प्यारा मेरे मोहम्मद का नाम। देख तेरी उम्मत की सांसें डूब चुकी है, डूब रही है। देख तेरी उम्मत की सांसें डूब चुकी है, डूब रही है। धीरे धीरे मधम मधम इन जख्मों पे रख दे मरहम। हम सब भेजे उन पे हजारों लाखों दुरूदो सलाम। एक बार पढ़ दें जरा जोर से। मीठा मीठा प्यारा प्यारा मेरे मोहम्मद का नाम। अल्लाह आपको बहुत जज़ाए खैर दे। और उम्मत के गम में शब भर रोना ये मेरे मोहम्मद का काम। मीठा मीठा प्यारा प्यारा मेरे मोहम्मद का नाम, और तेरे मोहम्मद का नाम। हम सब के मोहम्मद का नाम। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे जी। ये सोचो तो आपकी बरकत से एक बड़ी अजीब बात आई जहन में। मैं ये सोचता हूँ, इस ओपरा हाउस को बने में ना 30 साल हो गए। आज बता रहे थे उनके 30 साल हो गए। आज 30 साल में शायद पहली दफ़ा इन दरो दीवार ने अल्लाह का नाम सुना है। ये भी झूम रहे होंगे आज। हाँ, और आपको दुआएं दे रहे होंगे, और सब कुछ तो गया आपके खाते में, क्योंकि अगर आप ना आते तो मैं भी ना आता। हाँ, ये तो आपके खाते में गया। हाँ, देखो, और मैं एक अजीब बात बताऊँ, जब ये मजलिस बर्खास्त होगी ना, ये मजलिस बर्खास्त होगी, अभी इस वक्त इस बात का हमको 100% यकीन होना चाहिए कि इस मस्जिद को आसमानों तक फरिश्तों ने घेरा हुआ है। आसमानों तक, हदीस में आता है, जहाँ कहीं अल्लाह की बात होती है फरिश्ते आ जाते हैं। भाई तुम जिस बात को सुनना चाह रहे हो वो बात इधर हो रही है, आ जाओ, तो वो इस जगह को घेर लेते हैं। और फिर जब ये मजलिस बर्खास्त होती है तो ऊपर जाते हैं। अब ये वही फरिश्ते हैं जिन्होंने अल्लाह से कहा था, या अल्लाह ये दुनिया में किन फसादियों को तू भेज रहा है। पाकिस्तानियों के बारे में तो उन्होंने सर पीटे होंगे फरिश्तों ने, ये किन को भेज रहा है या अल्लाह। हाँ जी, सुनो भाई, पाकिस्तान के बारे में जितनी भी बात है ना, वो मैं कहूँगा सिर्फ, और किसी को इजाज़त नहीं। क्योंकि ये एक, अगर मेरे से ताल्लुक रखना है, खबरदार मेरे सामने पाकिस्तान की बुराई ना करना, मैं छोड़ूंगा नहीं। हाँ ठीक है ना, ना पाकिस्तान के बारे में ना पाकिस्तानियों के बारे में, हम जैसे भी हैं सो हैं, ठीक है ना। लोग ऐसी बात, ये पाकिस्तान, ये पाकिस्तान, वो पाकिस्तान, ये पाकिस्तान, खास तौर पे बदकिस्मती से पाकिस्तान से बाहर रहने वालों को तो बहुत शौक है पाकिस्तान को डिस्कस करने का, ठीक है। और ये डिस्कशन कैसे शुरू होता है, ये ऐसे, अजी पाकिस्तान के बारे में तो जिन्हें सब कुछ बताएं। अब मैं कहता हूँ या अल्लाह, अब मैं इसको क्या बोलूँ। मैं उसको फिर जवाब देता हूँ, भाई पाकिस्तान के बारे में आप मुझसे ज़्यादा जानते हैं, क्योंकि जो पाकिस्तान से बाहर रहता है ना, वो पाकिस्तान के बारे में पाकिस्तानियों से ज़्यादा जानता है। मुझे एक आदमी कहता, जी कराची में ये हो रहा। मैंने कहा, हैं, अच्छा, नहीं यार, अभी तो आ रहा हूँ मैं। ओ जी, आपको क्या पता।
ये हो रहा है अभी उधर। अच्छा यार चलो हो रहा होगा भाई। क्या आपको पता है पूरी दुनिया में एक वक्त में सबसे ज्यादा अजान पाकिस्तान में दी जाती है? पता है आपको ये बात? पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा नमाजी पाकिस्तान में है, सबसे ज्यादा दीन के उलमा पाकिस्तान में है। सारी उम्मत मुस्लिमा जितनी ज़कात देती है वो एक तरफ वो 50% देती है, 50% पाकिस्तानी देते हैं। यूएन की रिपोर्ट है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा चैरिटी अमेरिकन्स करते हैं, फिर उसके बाद पाकिस्तानीज करते हैं। ये यूएन की रिपोर्ट बता रहा हूँ मैं आपको। ये हम तो ये काम करते हैं ना, तो हमें तो पता, हम जानते हैं। यकीन करो रमज़ान के महीने में 15 दफ़ा मैं मांगने जाता हूँ, 15 दफ़ा लोग देते हैं। कभी ये नहीं कहा जी आप तो कल भी कह रहे थे आज फिर आ गए, नहीं, उसी तरह दिल खोल के देते हैं। हाँ एक वक्त में कुरान के सबसे ज़्यादा हुफाज पूरी दुनिया में पाकिस्तान के अंदर हैं। हाँ सबसे ज़्यादा रोज़े रखने वाले वहाँ पर, सबसे ज़्यादा पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा हज्जाज किस मुल्क के हैं? पाकिस्तान के हैं। हाँ कुछ अरसे पहले तक इंडोनेशिया के थे, अब पाकिस्तान के हैं। सारी दुनिया में सबसे ज़्यादा लोग जो अल्लाह के रास्ते में निकलते हैं किस मुल्क से निकलते हैं, और सबसे ज़्यादा जाने अल्लाह के रास्ते में कौन से मुल्क के रहने वाले देते हैं? पाकिस्तान के। ठीक है फिर भी जी पाकिस्तान ये पाकिस्तान वो पाकिस्तान ये, अबे बस कर दे भाई, ये अल्लाह के राजों में से एक राज है ये मुल्क, और उम्मत मुस्लिमा की बका है ये मुल्क। पूरी उम्मत मुस्लिमा की बका अगर कोई मुल्क है इस वक्त तो वो कौन सा मुल्क है? पाकिस्तान। हमें थोड़ा ठीक ही होने की ज़रूरत है ना, तो इंशाल्लाह हो जाएंगे, हो जाएंगे, क्यों नहीं होना? तुम पाकिस्तानी बैठे नहीं ठीक होना, होना है ना, होना है नहीं होना? तो भाई होना है, तो जब तुमने इरादा कर लिया तो बाकियों ने भी कर लिया, बाकी भी हो जाएंगे। तुम ठीक हो जाओ हम बाकी भी ठीक हो जाएंगे, ठीक है ना? तो किसी और को ठीक नहीं करना, किसको ठीक करना है? ये हुई ना बात पैसे वसूल, यहां आने के मेरे पैसे वसूल हो गए। अगर इस बात का एहसास हो गया कि मैं कसूरवार हूं, इस बात का एहसास हो गया ना, तो आज अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुम्हें अपना वली बना लिया, ये इस बात का 100% यकीन कर लो। कभी किसी दूसरे की कमियों पे नजर ना जाए, कभी ना जाए मेरे भाई और मेरी बहन। हाँ देखो साथ में बेटी को बिठाया हुआ है, कुरान खोला हुआ है, तबारकल्लज़ी, ये जो है ना ये बहू, ये फलानी मुनीर की बीवी, अल्लाह उसको समझ, फिर मतलब ना कभी समझ नहीं, बच्चों ये बच्चों की ट्रेनिंग कर रही है, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क वला, और उसकी छोटे की तो उसको तो पता नहीं कहाँ से लेकर आया, वो अम्मी जान आप ही लेकर आई हैं, पता नहीं कौन सी बनूस घड़ी थी कि मैं उसको ले आई घर के अंदर, सब साफ सब साफ। हाँ जी फिर चुप कर जा कुरान पढ़, तुम्हारा कर लजीब या दिल, या अल्लाह रहम। वो अगली आयत तो पढ़ो, क्या कह रहे हैं अल्लाह, अल्लज़ी खलकल मौत वल हयात लियब्लुअकुम अय्युकुम अहसनु अमला, मैंने ये मौत और जिंदगी का सारा निजाम इसलिए बनाया है ताकि तुम अपने नेक आमाल को करने के बाद बचा कर मेरे पास लेकर आओ। ये नहीं कि नेक आमाल करके दे दिए ऊपर ना, अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, सबसे बड़ा मुफलिस मेरी उम्मत का कौन है? साहबा ने कहा या रसूल अल्लाह और उसका रसूल जाने, वैसे तो मुफलिस वो होता है जिसके पास माल ना। आपने कहा नहीं ये मुफलिस नहीं है, सबसे बड़ा मुफलिस तो वो होगा जो पहाड़ों जैसे आमाल लेकर आएगा क्यामत के दिन। क्या लेकर आएगा जी? पहाड़ों जैसे आमाल। लेकिन किसी को गाली दी होगी, किसी को की गीबत की होगी, किसी को बुरा कहा होगा, किसी पर को नाजायज किया होगा, किसी को ये किया होगा, अल्लाह सबको बुला लेंगे, आ जाओ भाई सारे। एक बात सुनी मैंने, अल्लाह ही हिफाजत करे अगर वो बात सच है तो मेरे तो पैरों के नीचे जमीन निकल गई। एक दिरम नाजायज अगर किसी का लिया, एक दिरम, तो 700 कबूल नमाजें देनी होंगी। पता नहीं अपनी तो एक भी कबूल है कि नहीं, 700 कबूल नमाजें जाएंगी ठक एक दिरम के ऊपर। तो अल्लाह पाक वो आएंगे, या अल्लाह इसने मेरा तो ये लिया, मेरा ये लिया, अब अल्लाह उसके अमाल में से देने शुरू, चल भाई तू भी ले ले, तू भी ले ले, तू भी ले ले, तू भी ले लो। जब इसके अमाल खत्म हो जाएंगे तो बाकी रह जाएंगे, या अल्लाह मैं भी रहता हूँ। अल्लाह पाक गुनाह उठाएंगे और इसके सर पे, ला भाई अपने गुनाह दे दे, इसके सर पे थोप, इसके सर पे थोप, इसके सर पे थोप।
और इसके बाद ले जाएंगे, कहेंगे फरिश्तों को ले जाओ इसको मेरे सामने से। तो बहुत ख्याल अपने पर नजर जाए, यार मैं कमियों से भरा हुआ हूं, खुदा की कसम बहुत ऊंचे लोग होते हैं वो जिनकी नजर अपने ऊपर जाती है। देखो हजरत उमर इंतकाल कर रहे हैं दुनिया से, बताओ यार जिनके बारे में अल्लाह के नबी क्या फरमा रहे हैं, गौर से सुनना इस बात को, अल्लाह के नबी क्या फरमा रहे हैं। उमर मेरे बाद कोई नबी नहीं, नबी होते तो आप होते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अराफात से वापसी हो रही है, सहाबा कराम आपके साथ हैं, आपने फरमाया है मेरे सहाबा अल्लाह रब्बुल इज्जत इस वक्त तुम पर फरिश्तों के सामने फख्र फरमा रहे हैं और ए खत्ताब के बेटे खास तौर पे तुझ पर। हाँ, क्या आपने फरमाया दो वजीर मेरे आसमान पर, दो वजीर जमीन पर। हाँ जी, आसमान के वजीर जिब्राइल मीकाइल, जमीन के वजीर अबू बकर और उमर। और हज़रत अली करमल्ला वजू फरमाया करते थे मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी मर्तबा ये कहते सुना, मैं अबू बकर और उमर, मैं अबू बकर और उमर, मैं अबू बकर और उमर। और दुनिया से जा रहे हैं तो क्या कहते हुए जा रहे हैं, अरे मुतमईन होते तो ये होते जिनको अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं अबू बकर फिल जन्ना, उमर फिल जन्ना, अली फिल, उस्मान फिल जन्ना, अली फिल जन्ना, इनको अब्दुर्रहमान बिन औफ फिल जन्ना, सईद फिल जन्ना, तलहा फिल जन्ना, जुबैर फिल जन्ना, साद बिन अबी वक्कास फिल जन्ना, अबू उबैदा बिन जर्रा फिल जन्ना। ये लोग मुतमईन होते कि यार हमें तो भाई, हमें तो अल्लाह के नबी ने कह दिया भाई, हम तो जा ही जा रहे हैं जन्नत के अंदर। मुतमईन होते तो बदर के लोग मुतमईन होते ना, कि जिनके बारे में नबी करीम ने फरमाया भाई अल्लाह ने इनके बारे में कह दिया ये सियाह करें सफ़ेद, ये तो जन्नत में जा रहे हैं, ये होते हैं मुतमईन। तो जाते हुए क्या दुनिया से कह रहे हैं हज़रत उमर, क्या कह रहे हैं, है उमर बर्बाद हुआ तू, हलाक हुआ तू और तेरी माँ, अगर अल्लाह ने तुझे माफ़ ना किया। बेटे से कहा मेरे मुंह को डाल दो मट्टी के अंदर, और रगड़ते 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 चले गए। बेटे ने कहा मेरे रान पे रखें, कहा मट्टी में डाल मेरे मुँह को, रगड़ते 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 चले गए। इनके हम किस्से एक दूसरे को भी सुनाते हैं और खुद भी पढ़ते हैं और इन्हीं को अपना बड़ा भी मानते हैं। इन लोगों का कमाल क्या था मेरे दोस्तों, ये हर वक्त अपना एहतसाब करते थे, ये हर वक्त अपना एहतसाब करते थे। इनकी नज़रों में हर वक्त अपनी ज़ात होती थी, यार मेरे से गड़बड़ ना हो जाए कहीं। तो अल्लाह ने इनमें से हर एक को अपना इमाम, इंसानों का इमाम बना दिया, एक एक को वो इमाम बना दिया अल्लाह ने उनमें से एक एक को। क्यों? नजर अपनी जात की तरफ। अब आप देखो जब हम दुनिया की लाइन से कारोबार करते हैं, मुझे आज तक याद है गाने का जमाना हुआ करता था जब मेरा गुलाम अली साहब एक दिन जहाज में मेरे साथ बैठे हुए, तो मुझे भी 10-12 साल 15 साल हो गए थे गाते गाते। तो मैंने कहा हाँ साहब, छोड़ने से कुछ 2-3 साल पहले की बात होगी, मैंने कहा आप इतने बड़े गायक हैं, कोई मशवरा दें मुझे, कोई मशवरा दें। पता क्या मशवरा दिया, गाने की लाइन से मशवरा दें। कहने लगे गा ना। ये मशवरा दिया उन्होंने मुझे, गा ना। अब सोचो कि जिस आदमी की एहतसाब की ये लाइन हो, जो ऐसा एहतसाब करता हो अपना, हाँ, कि हर वक्त अपने, और बहुत बड़ा, हम तो म्यूज़िक की लाइन के लोग थे तो मैं टेक्निकली मैं कह सकता हूँ कि शायद पाकिस्तान में मेहदी हसन साहब को अल्लाह ने बहुत खूबसूरत आवाज़ दी, बहुत अच्छा गला दिया, लेकिन टेक्निकली जितने साउंड गुलाम अली साहब थे और कोई नहीं था, ही वॉज़ द लाइक द लास्ट वर्ड। लेकिन बड़ी लजाजत से उन्होंने कहा मेरा तो एक ही मशवरा है जुनैद भाई, गा ना। तो दुनिया की लाइन से तो हम अपने आप को इतना खींच के रखें और आखिरत की लाइन से मुतमईन हो जाएं। दुनिया की लाइन से तो इत्मीनान होना चाहिए, सारा कुरान भरा हुआ अल्लाह के वादों से, अरे भाई अल्लाह यबसुतु रिज़्क़ लिमन यशाउ व यक़दिर, अल्लाह हैं, अल्लाह करेंगे तुम्हारा रिज्क अल्लाह के हाथ में, वफ़िस समाअ रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून, अल्लाह के हाथ में है, वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्द इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा, ये सब अल्लाह के, इन्नमा अम्रुहु इदा अरादा शैअन अन यकूल लहू कुन फयकून, तुम्हारी ज़रूरत की कोई चीज़ मेरे बंदे, तुम्हारे अल्लाह को सिर्फ कुन करने की ज़रूरत है, आ जाएगी तुम्हारे पास। इतने इत्मीनान अल्लाह दुनिया की लाइन से दिलवा रहे हैं, दिलवा रहे हैं, दिलवा रहे हैं कि समझ में आ जाए काम कुछ और है हमारा, ये नहीं है काम।
लेकिन दुनिया की लाइन से इतनी बेइत्मीनानी कि कल मैं खाऊंगा कहां से। अभी तो पेट भरा हुआ है ना, और कल के खाने की फिक्र है कि नहीं है, है कि नहीं है, अभी बताओ, है ना सबको, पेट तो भरा हुआ है, अभी कल के खाने की फिक्र है कि कल भी तो भूख लग सकती है, तो कल मौत भी तो आ सकती है, कल मौत आ सकती है ना। अगर फर्ज करो आज ईशा की नमाज से पहले मैं मर जाऊं तो अल्लाह मुझसे आने वाली ईशा का सवाल करेगा? वो तो नहीं करेगा। तो मैं अल्लाह से कल के खाने की क्यों वो करता हूं भाई? अगर उसने जिंदा रखना है, अगर उसने ईशा की नमाज पढ़वानी है, अगर उसने कल मुझसे फजर पढ़वानी, भाई देखो किसका बच्चा है भाई, ये आप लोग बच्चों को ऐसे खाली क्यों छोड़ देते हैं, घर में भी ऐसे छोड़े रखते हैं? आए भाई, इस तरह नहीं करें भाई, इसको बिल्कुल मजाक का माहौल ना बनाएं इस यहाँ पर, प्लीज़ ज़रा सीरियसनेस मुझे आप लोगों की चाहिए, ठीक है ना। ऐसे बच्चे घूमते फिरते, मैं बंद कर दूंगा बात करना उसी लम्हे। तो जब कल की मौत, कल के खाने, पता नहीं क्या बात कर रहा था मैं, ये कह रहा हूं जब हमें कल के खाने की इतनी फिक्र है, अभी पेट भरा हुआ है, और अगर उसने जिंदा रखा तो कह रहा है मेरी जिम्मेदारी है, मैं खिलाऊंगा। वमा तदरी नफ्सुम्माजा तक्सिबु गदा, अल्लाह फरमा रहे हैं, कोई नफ्स नहीं जानता कल उसको उसका रिज्क कहां से मिलेगा। वमा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्दिन तमूत, ना कोई नफ्स जानता है कल उसको मौत कैसे आएगी, कोई नहीं जानता। ये तो दुनिया का एक निज़ाम चलाना है, तो कहा चलो जाओ भाई अपना रिज्क तलाश करो, यब्तगून मिन फ़ज़लिल्लाह, जाओ अल्लाह के फजल को तलाश करो, कमा नहीं सकते तुम, तलाश करो। अगर मुझे एक सेकंड के लिए अगर मुझे बताएं, अगर अल्लाह ज़मीन से गेहूं को बंद कर दे तो हम कहीं से गेहूं खा सकते हैं, कमा के ला सकते हैं कहीं से गेहूं? ये तो 10,000 साल से अल्लाह नस्ल चला रहे हैं गेहूं की, तो हम गेहूं खा रहे हैं। मुर्गी की नस्ल बंद कर दे अल्लाह, तो कहीं मुर्गी को कमा के ला सकते हैं हम कहीं से? ये तो 10,000 साल से मुर्गी की नस्ल, बकरी की नस्ल, ये फल फ्रूट, ये सारा दुनिया का एक निज़ाम चल रहा है। और पता है आपको एक आखिरी बात, गौर से सुनना, ये जब तक जिंदा हो ना, तो इन कागज के चंद टुकड़ों से काम बनते नजर आ रहे हैं, वो भी बनते नजर आ रहे हैं, तुम्हें तुम्हारी नौकरियों से, मुझे मेरे तिजारत से, ये सिर्फ ये मुख्तलिफ प्याले हैं जिनमें अल्लाह रिज्क डालता है। अल्लाह की कसम, जैसी मौत आएगी, जैसी हालत नजर आएगी, एकदम नजर आ जाएगा, ओहो, जैसे फिरौन ने कहा ना, आमंतु बिरब्बे मूसा व हारून, हाय ये क्या हो गया, कितना बड़ा सरकश था, उसको नजर आ गया तो मुझे तुम्हें नहीं नजर आएगा। हम तो पहले ही कलमा पड़े हुए हैं बफजले ताला, उसको भी नजर आ गया कि अये मुझसे क्या गलती हुई, आमंतु बिरब्बे मूसा व हारून, लेकिन अल्लाह पाक ने कुरान में फरमाया नहीं, अब नहीं, ये तो युमिनून बिल गैब था, ये तो गैब पर ईमान लाना था, थोड़े से 60-70 साल के लिए पर्दा है आंखों पर, बस उसके बाद एकदम नजर आ जाएगा, ओए होए होए, ये तो वाकई अल्लाह करते थे। अब कहेगा रब्बना अबसरना वसमियाना फरजियाना नामल सालिहन हिन्ना मूकिनून, या अल्लाह अब तो मैंने अपनी आंखों से देख लिया, या अल्लाह मैंने सुन लिया, मुझे समझ आ गई, या अल्लाह प्लीज़ एक चांस और दे दे। कुरान में अल्लाह कह रहे हैं तुम कहोगे इस तरह अगर अभी ना माना तो, फिर है जी चांस, फिर चांस नहीं है। तो इस थोड़ी सी देर की जिंदगी को हमने अल्लाह के हुक्मों पर लाना है, अल्लाह आपकी ऐसी ज़िंदगी बनाएगा, ओहो ओहो, थोड़ी सी बात करने को आपसे दिल करता है, नात भी सुनाऊंगा, अल्लाह आपकी ऐसी ज़िंदगी बनाएगा, आपकी औलाद को आपका फरमा बरदार खुद बनाएगा अल्लाह, आप नहीं बना सकते। ये याद रखना मेरे प्यारो, ये याद रखना मेरी बहनों, मत रो, बेटी बात नहीं मानती। हाँ जी, वो एक उधर हमारी जमात का साथी उधर इंग्लैंड के अंदर, एक खातून मस्जिद का दरवाज़ा तोड़ ताड़ के घुस आई अपनी लड़की को लेकर इंग्लैंड में, वो बेचारा बैठा हुआ, तो उसकी नज़र पड़ी तो घबरा गया, वो बिल्कुल स्लीवलेस पता नहीं क्या पहन के आ गई, वो भी वो शेर तो बेटी सवा शेर, और आकर कहती हैं जी मौलाना साहब मेरी बेटी को समझाएं या मेरे से बदतमीजी करती है, बात नहीं मानती।
वो पता नहीं क्या उसका भी ऐसे कोई मजाक का मूड, उसने देखे बगैर का कहे बहन जी बात ये है, ये जो आपका वाला पैकेज है ना इसमें बेटी नहीं मानती, मभी माँ की बात है। वो दूसरा पैकेज है जिसमें मानती है। ये अपना पैकेज चेंज कराएं। और तो मेरी बहनों अपने पैकेज बदल दो, खुदा के वास्ते मैं हाथ जोड़ता हूँ तुम्हारे आगे। हाँ ओह यकीन करो, हम अल्लाह की नहीं मानते, हमारी औलाद हमारी नहीं मानती, हम अल्लाह की नहीं मानते, हमारी औलाद हमारी नहीं मानती। हैं जावेद भाई, 7 महीने का सफ़र हो रहा हमारा और मेरे बच्चे छोटे छोटे, मैंने कहा मेरा अमीर आया मेरे पास, जमशेद सुल्तान हॉकी प्लेयर थे ओलंपियन, वो मेरे पास आए, आके मुझे कहने लगे ओए यार कितना जल्दी वक्त गुजरा है आप लोगों के साथ, बहुत मज़ा आया अल्लाह जानता है। मुझे आकर कहने लगे, मैंने कहा मीर साहब मैं नहीं जा सकता, 7 महीने मेरी बच्चे छोटे हैं, मैंने उनकी परवरिश का। कहने लगे नहीं बोल इस तरह जुनेद, मत बोल, तू अल्लाह के बंदों पर रहम खा के इस वक्त किसी और के बच्चे भी मुंतज़िर हैं कि तू उन तक अल्लाह की बात पहुंचाए, तू ये नियत करके निकल कि मैं जाऊंगा, मैं लोगों के बच्चों तक अल्लाह की बात पहुंचाऊंगा, लोगों तक पहुंचाऊंगा, वो तौबा करेंगे, अल्लाह उनके बच्चों की ज़िंदगियों को बदलेगा, तू ये नियत करके चल। मैं अल्लाह की कसम खा कर कहता हूँ अल्लाह बराह रास्त तेरी औलाद की तरबियत करेगा। मैंने कहा वाकई अमीर साहब? वाकई मैं सच कह रहा हूँ तुझे, अल्लाह के बंदों पर रहम खा, क्योंकि आजकल लोग अल्लाह के बंदों पर रहम नहीं खाते, अपनी इतनी पड़ी हुई है, मेरा ये मेरा वो। अरे साहबा ने अपनी जिंदगी को बिगाड़ा तो हमारी जिंदगियां बन गई, साहबा ने अपनी जिंदगी को बिगाड़ा हमारी जिंदगियां बन गई। जब लोग अपनी जिंदगी को बनाने में लग जाएंगे तो औरों की जिंदगियों को बिगाड़ देंगे, सत्यानाश मार देंगे। जब कहेंगे हमारी मांगे पूरी करो, हाय हाय ये लोग क्या किसी की मांगे पूरी करेंगे? लोग मांगे किसी की पूरी कर सकते हैं? ये सारा निजाम तो अल्लाह ने अपने हाथ में रखा है, हम तो देने वालों में से हैं। हम किन में से हैं जी? देने वालों में से। अल्लदीन युनफिकून फिस्सराई वद्दर्राई, तेरे पास हो तब भी खर्च कर, तेरे पास ना हो तू फिर भी खर्च कर, फिर भी तू खर्च कर। या अल्लाह मेरे पास कुछ नहीं, जब हुक्म है कर तो फिर कर, नहीं भी है तब भी कर। हमारा तो मिजाज ये है, हम तो देने वालों में से हैं। अल्लाह आपका बैठना कबूल करे। ये एक दुआ है मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की लिखी हुई, मुझे इसको पढ़ने में बहुत सुरूर मिलता है। हजरत फरमाते हैं मुल्तज़म, इसका नाम है मुल्तज़म पर, मुल्तज़म पर, और ये आपके सामने पढ़ता हूँ। इलाही तेरी चौखट पर भिकारी बन के आया हूँ, इलाही तेरी चौखट पर भिकारी बन के आया हूँ, सरापा फ़ख्र हूँ इज्ज़ो नदामत साथ लाया हूँ, भिकारी वो के जिसके पास झोली है न प्याला है, भिकारी वो जिसे हिरसो हवस ने मार डाला है, मताए दीन दानिश नफ्स के हाथों से लुटवा कर सुकूने कल्ब की दौलत हवस की भेंट चढ़वा कर लुटा कर सारी पूंजी गफलतों इसियां की दलदल में सहारा लेने आया हूँ, तेरे काबे के आंचल में सहारा लेने आया हूँ, तेरे काबे के आंचल में गुनाहों की
लिपट से कायनाते कल्ब अफसुरदा इरादे मुजमहल हिम्मत शिकस्ता हौसले मुर्दा कहाँ से लाऊं ताकत दिल की सच्ची तर्जुमानी की कि किस झंझाल में गुजरी है घड़ियां जिंदगानी की खुलासा ये के बस जल भुन के अपनी रू सियाही से सरापा फ़ख्र बनकर अपनी हालत की तबाही से तेरे दरबार में लाया हूँ अपनी अब जबों हाली तेरी चौखट के लायक हर अमल से हाथ है खाली ये आंखें खुश्क हैं या रब इन्हें रोना नहीं आता सुलगते दाग हैं दिल में जिन्हें धोना नहीं आता इलाही तेरी चौखट पर भिखारी बन के आया हूँ सरापा फ़ख्र हूँ इज़्ज़ो नदामत साथ लाया हूँ। कुरैश की औरतों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब को जाकर इत्तला दी और कहने लगी कि आपकी जो बहू है वो एक बहुत ज़बरदस्त किस्म की खुशबू लगाकर काबे का तवाफ़ करने जाती है और आप हज़रत आमना के बारे में फरमाया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वो अजीब सी खुशबू लगा कर जाती है और वहाँ मर्द भी तवाफ़ करते हैं तो आप कुरैश के सरदार हैं तो आपके तो उसको जेब नहीं देता कि वो ऐसा करे। तो जावेद भाई इधर आ जाओ, इधर आके बैठ जाओ, इधर आ जाओ। तो आप अरब के सरदार हैं और कुरैश के सरदार हैं इतने बड़े आदमी तो बड़ी मायूब सी बात है। तो आपने अपनी बहू को बुलाया हज़रत आमना से के सामने ये कुरैश की औरतों की इस बात को रखा कि भाई ये औरतें ऐसी बात करती हैं तेरे बारे में। तो कहने लगी माँ कहने लगी कि अब्बा जान मैं तो कोई खुशबू नहीं लगाती, मैं कोई खुशबू नहीं लगाती, मुझे ऐसा लगता है जब से ये बुरगुजीदा बच्चा मेरे रहम में आया है मेरा सारा जिस्म मुअत्तर हो गया है और मेरे जिस्म से खुशबू आती। सोचो माँ के रहम में आए तो माँ का पूरा जिस्म मुअत्तर हो गया, उस नबी की जिंदगी जब हमारी जिंदगियों में आ जाएगी तो हम कितने मत्तर हो जाएंगे। हाँ मेरे दोस्तों ततनज़लु अलैहिमुल मलाइकतु मलाइकतु अल्ला तखाफु वला तहज़नु वअबशिरु बिल जन्नतिल्लती कुंतुम तूअदून। सोचो तो सही ज़रा, ओहो अल्लाह फरमा रहे हैं ये मुझे जो रब कहेगा फिर उसके तकाज़ों को पूरा करेगा, मेरे हराम को हराम समझेगा, मेरे हलाल को हलाल समझेगा। हाँ बच्चे आते हैं ना कभी कभार, मुझे याद है मैं ये म्यूज़िक छोड़ रहा था, मैं जब भी इस वाक़े को याद करता हूँ मुझे ये कुरान की आयत याद आती है, जब इस कुरान की आयत को पढ़ता हूँ वो वाक़या याद आता है। मैं नया नया म्यूज़िक छोड़ रहा था, हाँ तो बड़ा सख्त हाल मेरे ऊपर आया हुआ था और कॉन्ट्रैक्ट्स थे मेरे और मैं लिटिगेशंस में से गुजर रहा था क्योंकि जिनके साथ मैंने कॉन्ट्रैक्ट्स किए हुए थे वो इंसिस्ट कर रहे थे मैं कॉन्ट्रैक्ट्स पूरे करूं। फिर मैंने दाढ़ी रख ली थी,
थोड़ी थोड़ी मेरी दाढ़ी आ गई थी, काफ़ी बल्कि आ गई थी। तो उनकी ये थी कि नहीं, हमको तो इस तरह नहीं करना, हमें तो हमने तो पॉप सिंगर के साथ किया है कॉन्ट्रैक्ट। तो मैं कह जी मुश्किल में फंसा, रोज़ मरता था रोज़ जीता था, एक एक कदम मेरा मनो भारी हुआ हुआ था उस वक़्त। बस खुदा की कसम, अल्लाह की ज़ात के सिवा कोई नहीं था मेरे पास उस वक़्त। तो मैं समझ नहीं आती थी क्या करूँ, रोज़ कटना रोज़ मरना। जोहर की नमाज पढ़ के सलाम फेरा तो मेरे इस तरफ एक बुज़ुर्ग बैठे हुए थे, सफ़ेद दाढ़ी उनकी, वो आज भी मस्जिद में आते हैं, मैं मिलता हूँ उनसे। तो मुझे कहने लगे कि भाई जुनेद अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, कैसे ठीक ठाक है। कहने लगे सुनो मेरे बेटे की शादी है। मैंने कहा हज़रत मुबारक हो, आप बुलाएंगे तो आऊँगा। तो कहने लगे नहीं नहीं हाँ हाँ वो तो आओगे, एक बात कहनी है तुम्हें। मैंने कहा ज़रूर कहें। थोड़ा सा पॉज किया, फिर कहने लगे देखो मेरा बेटा कह रहा था कि जुनेद जमशेद आपकी मस्जिद में नमाज़ पढ़ते हैं, तो अगर हो सके तो उससे कहें कि जो मेरा हमारे घर में जो मेहंदी का फंक्शन है वो कर दे वो। ओए होए होए होए, बड़ी ज़ोर की लगी मुझे यार, बड़ी ज़ोर की लगी। ऐसा लगा कि जैसे यहाँ से दिया उन्होंने छुरा मेरे अंदर और उधर से निकाल दिया। अरे कम से कम चल तू तो ना बोल, इतनी बड़ी तेरी चिट्टी दाढ़ी, मैं रोज़ तेरे साथ नमाज पढ़ता हूँ। अच्छा जब उसने ये बोला ना, उन्होंने ये बोला ना, तो मैं थोड़ी देर के लिए मेरी बहनों जम गया, जैसे जम नहीं जाता है आदमी, मैं जम सा गया ऐसे, जैसे बिल्कुल टिकटिकी बांध के उनको देखना शुरू हो गया कि यार वाकई इन्होंने ये बात कही है मुझे। तो उन्हें एकदम एहसास हुआ कि ये वो क्या कह गए, अल्लाह वाले थे। यही अल्लाह वालों की शान होती है, एकदम अपनी गलती करके फौरन उनको एहसास हो जाता है, उनको एकदम एहसास। मुझे कहने लगे ओह मुझे माफ़ कर दो यार, मुझे माफ़ कर दो, मुझे नहीं कहना चाहिए था, बस क्या करता, इकलौता बेटा है, ये कहा उन्होंने मुझे, इकलौता बेटा। तो मैंने उनकी शर्मिंदगी मिटाने के लिए कि वो शर्मिंदा ना हो, मैंने कहा अच्छा हज़रत, वो तबलीग वालों का जो मशहूर और मारूफ मकूला, इसका मतलब है असी कदी नहीं करना इसका मनु, कि मैं जी मशवरा करता हूँ। भूल जाओ कोई आपको तबलीग वाला ये कहना जी मैं, अच्छा मैं आपको मशवरा करके बताता हूँ, भूल जाओ उसने कभी नहीं करना उस काम को। तो यानी वो भी जानते थे कि मैं इसका मतलब ये मैंने नहीं करना, लेकिन वो ये जानते थे इसने मेरा मेरी सुबकी को बचा लिया, इसने मुझे शर्मिंदा नहीं किया। इस कहा हाँ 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 शर्म मशवरा कर ले। और मैं गया हाफिज अब्दुल रशीद सूरती साहब के पास, मैंने जाकर कहा हाफिज साहब ये हुआ मेरे साथ। तो ऐसे उनकी नजगर्दन ऐसे नीचे चली गई। मैं उस ज़माने में उनसे जुड़ा कर, आज भी हमारे कराची के अमीर हैं तबलीग के, उस ज़माने में तो बहुत मेरा ख्याल रखते थे, हर बात उनके सामने जाकर रखनी। तो ऐसे नजरें नीचे, ऐसे सर नीचे चला गया, यूं जो सर उठाया तो मोटे मोटे आंसू आंखों से टप टप टप, फिर एकदम जलाल में आ गए। तो मेरा दिल करता है कभी किसी ऐसे बाप से भी तो मिलूं जो बेटे को ये कहे कि बेटा मैं जानता हूँ ये तेरी ख्वाहिश है, लेकिन मैं क्या करूँ कि अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म नहीं है। कहते मैं कब मिलूंगा किसी ऐसे बाप से। तो ये है इन्नल्लज़ीन क़ालू रब्बुना अल्लाह थुम्मा इस्तक़ामू, जम भी गया बेटा मैं नहीं कर सकता, अल्लाह की तरफ से इजाज़त नहीं है, मैं नहीं कर सकता बस। तो कैसी फिर जब वो दुनिया से जाएगा, फरिश्ते कहेंगे अल्लाह तखाफू वला तहजनू, कोई खौफ ना कर। खौफ किस चीज़ का होता है? खौफ होता है इस बात का मैं कहाँ जा रहा हूँ, मैं कहाँ जा रहा हूँ। ये मुकद्दस जब मैं, इसने मुझे बोला कि आपने आना है, मैंने इसे पहली बार पूछा, मुझे मैंने पहले ये पूछा मैं कहाँ आ रहा हूँ भाई, उन्होंने कहा सिडनी। अच्छा पहले मैंने सिडनी को गूगल करता रहा मैं घंटों के, भाई मैं किस ठीक जगह जा रहा हूँ, मैं ठीक है सेटिंग मेटिंग ठीक है, मैं रहूँगा किधर क्या होगा। तो ये खौफ पहला। वला तहजनू, गम होता है किसी चीज़ को छोड़ने का। तो फरिश्ते कहेंगे अल्लाह तखाफू वला तहजनू, अरे मट्टी है मट्टी छोड़ के जा रहा है, भूल जाए इसको,
بیوی بچوں کی فکر نہ کرنا, اللہ نے سارے فیصلے کر دیے ان کے لیے, تیری تو سات نسلیں پلیں گی, تو فکر مت کر. تو ایک دم ایسے ہو جاتا ہے, اوئے اچھا. وابشروا بالجنت التی کنتم توعدون, چل تجھے لے کر چلیں اس جنت کی طرف جس کی بشارتیں تو بھی دنیا میں لوگوں کو دیتا تھا اور تو بھی اللہ والوں سے سنتا تھا. ابھی ہم نے بھائی واسع منظور صاحب کو دفنایا نا, ہمارے تبلیغ کے پرانے بزرگوں میں سے. مولانا عجیب بات بتاؤں آپ کو, جب ان کو دفنانے گئے دارالعلوم کراچی میں, ان کو دفنا رہے تھے ہم, جب ان کو دفنانے گئے ہیں ہم, تو ان کی جب قبر کھودی تو میں اور کچھ دو چار ساتھی پہلے پہنچ گئے قبر میں, قبر کو ہاتھ, اچھا میں قبرستان کے احاطے میں گھسا ہوں نا, خاص احاطہ تھا تو خوشبو آ رہی. میں نے کہا کہ ان کے جو ماننے والے ہیں مریدین وغیرہ, انہوں نے چھڑکا مڑکا ہوگا گلاب. میں قریب گیا ہوں اور میں نے ایسے کہا بھائی خوشبو آ رہی ہے, تو وہ گورکن مجھے کہتا ہے جی میں ان لوگوں کو کہہ رہا ہوں جب سے میں نے قبر کھودنی شروع کی ہے اس میں سے خوشبو آ رہی ہے. پھر ہم میں نے یوں کر کے قبر کی مٹی اٹھائی, تو میں آپ کو کیا بتاؤں, میں سنا کرتا تھا اللہ والوں کی قبروں سے مٹی سے خوشبو آتی ہے. میں نے خود بنفس نفیس. اچھا اور جیسے ہی جنازہ آیا تو جنازے کے ساتھ تو ہزاروں لوگ تھے, اتنا بڑا جنازہ نہ کبھی دارالعلوم کی تاریخ میں اتنا بڑا جنازہ کبھی نہیں اٹھا, وہاں کے علماء خود کہتے ہیں. تو جب جنازہ آیا ہے, جنازے کے آتے ہی پوری خوشبو غائب, پانچ سات منٹ کے لیے ہم نے وہ سونگی. تو میں جب بھائی واصف صاحب کو قبر میں اتار رہے تھے نا, تو میں بھائی واصف صاحب کو دیکھ کر کہہ رہا تھا, میں کہہ رہا تھا بھائی جان اس وقت آپ وہ دیکھ رہے ہیں جس کی سینکڑوں نہیں ہزاروں دفعہ آپ نے دعوت دی, اب آپ اپنی آنکھوں سے اس کو دیکھ رہے ہیں. یہی بولتے تھے ساری زندگی آپ, مرنا ہے مرنا ہے, مرنے سے پہلے موت کی تیاری کرو, ہم نے قبر میں جانا ہے, ہم نے اس دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا, اب آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں اس کو اور ہم بھی دیکھیں گے اس کو, ہم بھی دیکھیں گے, یقیناً ہم نے دیکھنا ہے. ایک بہت بڑی حقیقت ہے. ہاں تو یوں ہو کہ دنیا سے جانے لگے, فرشتے آئیں آ کر آپ کو بشارتے دیں. ہاں اور فرشتہ ایک اعلان کرے گا, مولوی صاحب نے پڑھی ہوا آیت, وہ فرشتہ ایک اعلان کرے گا, وہ کہے گا وَلَكُمْ فِي, پہلے تو کہے گا نَحْنُ أَوْلِيَاؤُكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ, ہم دنیا میں بھی تمہارے ساتھ ہوتے تھے اور آخرت میں بھی تمہارے ساتھ رہیں گے, ہم دنیا کے بھی تیرے ساتھی تھے آخرت میں بھی ساتھ رہیں گے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ, جتنے ارمان تم نے دل میں دبا رکھے تھے اب ان کے دبانے کا وقت ختم, اب رکھو اللہ کے سامنے کون سی بات رکھتے ہو, تمہاری ہر خواہش پوری ہوگی, نُزُلًا مِّن غفور الرحیم, کیونکہ تم اللہ غفور الرحیم کے اب مہمان بننے والے ہو. کتنی بڑی حقیقت ہے یہ, یہ میرا آپ کا ہر ایک کا انتظار کر رہی ہے. ہاں اے نبی جی, اے نبی جی ہو کرم کی ایک نظر ہم پر, اے نبی جی ہو کرم کی ایک نظر ہم پر, اے نبی جی منتظر ہے یہ دل مضطر, نور رحمت سے ہو روشن سب ہمارے گھر, اے نبی جی ہو کرم کی ایک نظر ہم پر, ہو ایک نظر ہم پر, پیارے ہو تم اللہ کے سب پر کھلا باب عطا, دشمن کو بھی جو دے دعا وہ ہے میرا آقا, نور رحمت سے ہو روشن سب ہمارے گھر, اے نبی جی ہو کرم کی ایک نظر ہم پر,
ओ एक नजर हम पर, जिसको मिले ये मुआजजे एक चांद को जो दो करे, और गुफ्तगू पत्थर करे, बोला था वो बेजुबान, नूरे रहमत से हो रोशन सब हमारे घर, ए नबी जी हो करम की एक नजर हम पर, आका हो तुम सरवर हो तुम हैं उम्मती अहले खता, हादी हो तुम रहबर हो तुम सबसे बड़े हो रहनुमा, नूरे रहमत से हो रोशन सब हमारे घर, ए नबी जी हो करम की एक नजर हम पर, नूरे रहमत से हो रोशन सब हमारे घर, ए नबी जी हो करम की एक नजर हम पर, हो एक नजर हम पर। एक 10 मिनट और बैठ जाए, 8:30 तक पढ़ लेते हैं। मैं आप लोगों से कुछ वादे करा के जाना चाहता हूँ। 10:30 बजे इंशाल्लाह ख़त्म कर देंगे। देखो भाई, एक तो वादा ये करना है कि हम सब अल्लाह के हुक्मों को पूरा करना चाहते हैं ना, हम में से कौन है ऐसा भाई? सब अल्लाह से मोहब्बत का दावा नहीं कहता, सब अल्लाह से मोहब्बत करते हैं ना, हम दावा तो नहीं कर सकते। सब अल्लाह से मोहब्बत करते हैं ना, अल्लाह के रसूल से भी मोहब्बत करते हैं ना, करते हैं हम। मेरे अजीज दोस्तों, इंसान को अल्लाह ने ना माहौल का पाबंद बनाया है। ये जब जैसे, क्योंकि पानी से बना हुआ है ना, पानी को आप फ्रिज में रख देंगे, फ्रीजर में रख देंगे तो बर्फ़ बन जाएगा, पानी को उठा के आप आग में डाल देंगे तो ये जलाना शुरू कर देंगे तो ये उबलना शुरू कर देगा। इसी तरह हम भी माहौल के पाबंद हैं। अच्छे माहौल में बैठते हैं, अल्लाह वालों के माहौल में बैठते हैं तो ईमान बनता है। अब ये ईमान हमसे फिर वो नेकियां कराता है जो हमसे पहले जानने और जानने मानने के बावजूद नहीं होती थी। भाई कौन मुसलमान जानता है नमाज नहीं छोड़नी? सब जानते हैं, छूट जाती है। ये नॉलेज की कमी नहीं है, ये नॉलेज की एजुकेशन की कमी नहीं है, ये ईमान की कमी है। क्योंकि ईमान खर्च होता है जैसे माल खर्च होता है, ईमान खर्च होता है जैसे माल खर्च होता है। आपने सच बोला, ईमान का एक हिस्सा खर्च हुआ, नेक काम किया, मामलात में अच्छे रहे, नुकसान के बावजूद अल्लाह के हुक्म को नहीं तोड़ा, ईमान का कुछ हिस्सा खर्च हुआ। अब अगर ये समंदरों जितना भी हुआ तो एक वक्त आएगा ये खत्म हो जाएगा, अगर इसको बनाने की मेहनत ना हुई। ये तबलीग में जो निकालते हैं ना, ये क्यों निकालते हैं? इसलिए निकालते हैं ताकि ईमान बनता रहे। अच्छे से अच्छे मोबाइल को ले आओ, इसको रोज चार्ज नहीं करोगे तो ये तो 0/0 हो जाएगा, और छोटा सा मोबाइल हो, इनसिग्निफिकेंट सा, उसको आप रोजाना चार्ज पे लगाएंगे तो वो आपको काम देगा। हमारे लिए भी ये ईमान की जो मजलिस हैं, ये वो चार्जर हैं जो हमें अल्लाह के हुक्म पे उठाती हैं। मैं नहीं कह रहा, अल्लाह कह रहे हैं, वदक्किर فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ, میرا ذکر جب بھی میرے بندوں کے سامنے ہوگا اس ذکر کا ان کو نفع ہوگا۔ تو یہ نفع صرف دنیا, یہ آخرت کا نفع نہیں ہے, دنیا کا بھی نفع ہے۔ دنیا تو بنتی ہی اس کی ہے جس کی آخرت کو بنانے کا اللہ فیصلہ کر لیں۔
अल्लाह के नबी का इरशाद है, चार चीज़ें हैं, जिसको ये चार चीज़ें मिली उसको और चार चीज़ें मिली। पहली, जिसको जिसके लिए नेमतों के बढ़ाने का फैसला फरमाते हैं उसको दुनिया में शुक्र की तौफीक देते हैं, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, तुम शुक्र करो मैं शुक्र को बढ़ा दूंगा, मैं तुम्हारी नेमतों को बढ़ा दूंगा। आसमानों पे जिसकी दुआओं को कबूल करने का फैसला करते हैं, जिसके लिए कबूलियत का फैसला होता है, दुनिया में फिर उसको दुआ की तौफीक मिलती है। उदउनी अस्तजिब लकुम, तू मांग मैं तेरी दुआओं को सुनूंगा पूरा करूंगा। हाँ, आसमानों पर जिसकी मग़फ़रत का फैसला होता है कि इसको माफ करेंगे, दुनिया में उसको इस्तग़फ़ार की तौफीक देते हैं। फ़क़ुल्तु इस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहू कान गफ़्फ़ारा, तू माफ़ी मांग, ये नहीं कह रहे आप देखेंगे सोच के बताएंगे, नहीं, तू माफ़ी मांग माफ़ करेंगे। और सबसे बढ़कर आसमानों पर जब खुद किसी का जिक्र करते हैं तो दुनिया में उसको अपने जिक्र की तौफीक देते हैं। फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम, तू मेरा जिक्र कर मैं तेरा जिक्र करूंगा। हाँ, तो ये वो मजलिस है, इसमें हम ये इरादा करके जाएं। देखो, गाने बजाने से अपने आप को बचाना, गाने की आवाज तुम्हारी कान में गई तो समझो निफाक का बीज वहां पर डाल दिया तुमने। मैं आपको कैसे बताऊं मेरी बहनों और मेरे भाइयों, ये मत बोलो गाना सुनने से क्या होता है, मैं तुम्हें कैसे बताऊं, खुदा की कसम ये वो जहर है जिसके अंदर जाने का भी पता नहीं चलता और इसके होने वाले नुकसान का भी पता नहीं चलता। मैंने आपसे शुरू में कहा था कामयाबी अंदर का बनना है, बाहर का बनना नहीं है। बाहर तो नजर आ रहा है गाना सुनने से क्या हो रहा है, लेकिन तुम्हारी अंदर की दुनिया तबाह हो गई, बर्बाद हो गई, मलिया मेट हो गई, जितना कमा कर लेकर गए थे सिफर बटा सिफर हो गए। अब फिर क्यों कहते हो कि नमाज में खड़े होते, जी नमाज में तो कैफियत ही नहीं बनती। आप उल्टी सीधी चीजें टीवी पे देखेंगे उसके बाद नमाज में कैफियत कैसे बन सकती है। मैं तो दोस्तों से कहता हूं दो चीजों से तौबा कर लो, खुदा की कसम तुम्हारा अल्लाह से ताल्लुक ना बना मेरी गर्दन आके पकड़ लेना। एक, ये टीवी जो है ना ये हमारी नमाज को खा गया और अखबार हमारे कुरान को खा गया। मैं एक बात पर बड़ा हैरान होता हूँ, कसम से मेरी ये हैरानी कब ख़त्म होगी, पाकिस्तान से बाहर लोगों को मौसम डिस्कस करने का कितना शौक है यार। सिडनी का मौसम यार, घड़ी भी देख रहे हैं, सिडनी का मौसम पता है परसों जो है ना, परसों जुनैद साहब परसों बारिश होगी, परसों आने तो दो यार, परसों जब बारिश होगी देख लेंगे। और आपको पता है पिछले 25 दिन से ना ये था हो रहा था वहाँ पर, और पता है आपको यहाँ के मौसम ये और आपका मौसम ये, मौसम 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 मौसम, अरे यार मौसम मैं भी देख रहा हूँ भाई, मुझे भी नजर आ रहा है क्या हो रहा है। ये सिर्फ यहां बीमारी नहीं है, इंग्लैंड में भी अमेरिका में भी वो सारा दिन बैठ के टीवी पे मौसम देखते रहते हैं ना आप लोग, मौसम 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 मौसम, क्या बकवास है यार। जावेद साहब, तो बचाओ इस लायानी से, बचाओ अपने आप को, ये लायानी ऑफ द हाईएस्ट ऑर्डर है। वो एक अभी मैंने किसी को मोबाइल दिया, मेरा मोबाइल ठीक कर दो, उसने नीचे से वो निकाल के मौसम मेरे मोबाइल के ऊपर डाल दिया, अगले 5 दिन का मौसम उस पर आया हुआ, मैंने उसको उठा के फिर डिलीट किया। यार अल्लाह के वास्ते जो मौसम आएगा देख लेंगे भाई, बारिश है तो बारिश को एंजॉय कर लेंगे, पहले से क्यों जान लूंगा मैं बारिश है यार। तो मेरे अजीज दोस्तों, ये फजूल की और भरी हुई ऐसी लायानियां। अब आप कभी कोई तीसरे कभी कोई 3 दिन पुराना अखबार पढ़ेगा, मुझे अखबार से कोई नहीं है, लेकिन आप मुझे बताओ 3 दिन बाद एक हफ्ते पुराना अखबार कोई पढ़ेगा कभी? तो अगर जब एक हफ्ते पहले जो अखबार छपा है वो तो आपको पढ़ने का दिल नहीं है, तो 1400 साल पहले जो किताब छपी है वो कैसे पढ़ोगे फिर? कोशिश करो हत्तुल इमकान, 3 चीजें बता रहा हूं, म्यूजिक, टेलीविजन, अखबार। जिसको सबसे ज्यादा सुनाने की जरूरत थी वो सबसे आखिर में आया है। जिनके हाथ में हमारी किस्मतें हैं वो सबसे आखिर में पहुंच रहे हैं। क्या हाल चाल है सर, खैरियत से हैं? अल्लाह खुश, हाँ आए तो सही, आए तो सही, अल्लाह खुश रखे इन लोगों को। अच्छा, एक आखिरी एक नशीद पढ़ते हैं फिर इंशाल्लाह मगरिब की नमाज पढ़ेंगे। ये मेरी पर्सनल फेवरेट है, ये मेरी पर्सनल फेवरेट है।
इसका नाम है मेरा दिल बदल दे, ठीक है ना। बदलना कोई नहीं, पर ट्राई तो मार लेते हैं, ठीक है जी। वो मैं जब म्यूज़िक में नया नया आया ना, तो मैं बहुत, जाहिर सी बात है, बहुत बुरा गाता था। तो जब मैं स्टूडियो में जाता था, तो वो जो बेचारा रिकॉर्डिस्ट था, अब रिकॉर्ड, ये लोग बड़े पेशेंट किस्म के लोग होते हैं, क्योंकि ये तो कोई किसी अच्छे सिंगर को थोड़ी ये लोग रिकॉर्ड कर रहे होते हैं, कोई हर बंदा को नूरजहाँ को थोड़ी रिकॉर्ड कर रहा होता है, वो तो मेरे जैसे खड़े होते हैं सामने। तो लेकिन क्योंकि म्यूज़िक सुन सुन के इनके कान पक्के हो चुके होते हैं, सुर पे इनके कान पक्के हो चुके होते हैं, तो ये जो बेचारे बुरी सुनते हैं, तो बस सिर्फ इनकी ना, सिर्फ इनकी शक्ल से पता चलता है कि यार किस अजियत से ये बेचारा गुजर रहा है, बोलता कुछ नहीं है वो। अब मैं उधर गा रहा, वो बेचारा सुन रहा, आखिर को हर इंसान की एक लिमिट होती है, ठीक है ना। तो मैं जब बोलता था ना, तो मैं कहता था चेक चेक, एक दिन बहुत बहुत ही बुरा गा रहा, मैं कह रहा चेक, तो आगे से कहता है जड़ा कदी कैश नहीं होना। तो मैं कह रहा मेरा दिल बदल दे जड़ा कदी, बदलना कोई नहीं, पर चलो बदलना है, नहीं बदलना बदलना है, इसीलिए तो आए हैं यहां पर। मेरा दिल बदल दे, ओ मेरा दिल बदल दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे, हवाओ हिरस वाला दिल बदल दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे, खुदाया फजल फरमा दिल बदल दे, खुदाया फजल फरमा दिल बदल दे, बदल दे दिल की दुनिया दिल बदल दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे, गुनाहगारी में कब तक उम्र काटूं, गुनाहगारी में कब तक उम्र काटूं, बदल दे मेरा रास्ता दिल बदल दे, सुनूं मैं नाम तेरा धड़कनों में, सुनूं मैं नाम तेरा धड़कनों में, मजा आ जाए मौला दिल बदल दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे, हटा लूं आँख अपनी माँ सिवा से, हटा लूं आँख अपनी माँ सिवा से, जीऊं मैं तेरी खातिर दिल बदल दे, करूं कुर्बान अपनी सारी खुशियाँ, करूं कुर्बान अपनी सारी खुशियाँ, तू अपना गम अता कर दिल बदल दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे, तेरा हो जाऊं इतनी आरजू है, तेरा हो जाऊं इतनी आरजू है, बस इतनी है तमन्ना दिल बदल दे, मेरी फरियाद सुन ले मेरे मौला, मेरी फरियाद सुन ले मेरे मौला, बना ले अपना बंदा दिल बदल दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे, दिले मगमूम को मसरूर कर दे, दिले बेनूर को पुरनूर कर दे, मेरा जाहिर संवर जाए इलाही, मेरा जाहिर संवर जाए इलाही,
मेरे बातिन की जुल्मत दूर कर दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे, मैं वहदत पिला मखमूर कर दे, मोहब्बत के नशे में चूर कर दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे, मेरा गफलत में डूबा दिल बदल दे, मेरा दिल बदल दे। दुआ कर लेते हैं मुख्तसर से। अल्लाह मलक अलहम्दु कमा अंत अहलुहु, फसल्ली अला मुहम्मदिन कमा अंत अहलुहु, वफ़अल बिना मा अंत अहलुहु, फ़इन्नका अहलु तक्वा व अहलुल मग़फ़िरा। रब्बि लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाल वजहिक व अज़ीम सुल्तानिक। अल्लाहुम्मा ला उहसी सनान अलैक अंत कमा असनैत अला नफ्सिक, या अव्वलल अव्वलीन या आखिरल आखिरीन, या ज़ल क़ुव्वतिल मतीन, या राहिमल मसाकीन, या अरहमर राहिमीन। या अल्लाह जितने हाज़रीन मजलिस, मेरे तमाम भाई, मेरे अज़ीज़, मेरी बहनें, उम्मत मुहम्मदिया की मुकद्दस माएँ बहन बेटियाँ, या अल्लाह हम सब के अगले पिछले छोटे बड़े तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा। या अल्लाह, या अल्लाह, उम्मत मुस्लिमा में या अल्लाह अब तक जितने इस दुनिया से गए हैं सबकी मग़फ़रत फरमा। ए अल्लाह, उनकी कब्रों को जन्नत का बाग बना। हम जो मौजूद हैं, अपनी इताअत हम पर आसान फरमा। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हम अपनी ज़िंदगियों में ले आएँ, ये हमारे लिए आसान फरमा। हमारे बाद क़यामत तक जितने मुस्लिमीन और मुस्लिमात आएँगे, या अल्लाह उन सब की भी किफ़ालत फरमा, हिफाजत फरमा, उनकी मग़फ़रत फरमा। या अल्लाह हमारे मुल्क पाकिस्तान को इस्तेहकाम नसीब फरमा। या अल्लाह इसके मकीनों को, या अल्लाह इनके जान और या अल्लाह इनके मालों की और इनकी ज़िंदगियों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह हमारे बच्चों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह ये हम यहाँ पर, ए अल्लाह इस मुल्क में, या अल्लाह हम इस्लाम के और अपने मुल्क के सफ़ीर हैं। या अल्लाह, ए अल्लाह, जैसा आप चाहते हैं हम यहाँ ज़िंदगी गुजारें, वैसी ज़िंदगी आप हमें गुजारने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह हमें देने वाला बना। या अल्लाह यहाँ के उसूलों और तरीक़ों और यहाँ का जो कानून है, या अल्लाह उसकी बालादस्ती रखने की हमें तौफीक अता फरमा। हमें यहाँ का बेहतरीन शहरी बना, एक मिसाली मुसलमान बना, एक मिसाली पाकिस्तानी और ऑस्ट्रेलवी बनवा। या अल्लाह जिनके जिनके रिज्क के मसाइल हैं, या अल्लाह, ए अल्लाह साफ़ सुथरी हलाल वसत वाली रोज़ी नसीब फरमा, आसानी वाली रोज़ी नसीब फरमा, उसको अपने रास्ते में ख़र्च करने की तौफीक अता फरमा। जिनके जो कर्ज़ों में फंसे हैं, या अल्लाह उनके कर्ज़ों को अदा फरमा। या अल्लाह हमारी जो बेनिकाही बच्चियाँ हैं, या अल्लाह उनको अच्छे रिश्ते अता फरमा। और जो हमारे, या अल्लाह जो बीमार हैं उनको सेहत शिफाए कामला नसीब फरमा। या अल्लाह जो हमारी पूरी कम्यूनिटी है, या अल्लाह, या अल्लाह एक हो के, यक ज़ुबान हो के, इत्तेहाद मोहब्बत अख़ुव्वत तआवुन के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह जो हमारे हमारी मुश्किलात और दुख दर्द हैं उसमें, या अल्लाह आपस में शरीक होके अपने हक को छोड़ के दूसरे पर ख़र्च करने वाला बना। या अल्लाह ईसार और क़ुरबानी के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह पूरी की पूरी इंसानियत को हिदायत की दौलत से माला माल फरमा। ये जितना मजमा बैठा है, इसको सारे के सारे ऑस्ट्रेलिया की हिदायत के लिए कबूल मकबूल फरमा। या अल्लाह हमें और हमारी नस्लों को कबूल फरमा। हमसे जो गुनाह हो गए, या अल्लाह जो कमियाँ हुई, कबायर सगैर, या अल्लाह सब माफ़ फरमा। ए अल्लाह सबको हरमैन शरीफैन जाने की तौफीक अता फरमा। वहाँ या अल्लाह सबको हज की उम्रे की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह जो दुआएं तुझसे मांगी, और या अल्लाह जो हमारे नफ़े की हैं, उनको भी या अल्लाह कबूल फरमा, उन सबको कबूल फरमा। और जो ऐसी, या अल्लाह, है नफ़े की बात जो याद नहीं रही और जो हम मांग नहीं सके, या अल्लाह उसको भी कबूल फरमा। औलाद को फरमा बरदार बना, हमें अपना फरमा बरदार बना, तमाम हाजात को अपने ख़जानों से बराह रास्त पूरा फरमा। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका मिन खैरि मा सअलका मिन्हु नबियुका मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वा नऊज़ु बिका मिन शर्रि मा इस्तअज़ाका मिन्हु नबियुका मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वा अंतल मुस्तआन वा अलैकल बलाग़ वा ला हौला वा ला क़ुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबियिल उम्मी वा उम्महातिल मुमिनीना वा अहलि بيته وذريته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين। मैं जो मौलवी साहब से